आईसीडीएस का सब जो पर्पज है जेनेसिस, ये दो इंपॉर्टेंट बातें हैं कि क्यों आईसीडीएस लेकर के आए। द बेसिक पर्पज बिहाइंड ब्रिंगिंग इन आईसीडीएस वॉज नॉट बेसिकली दैट द गवर्नमेंट वॉन्टेड टू हैव द टैक्स अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। एंड इफ आई गो इन टू द हिस्ट्री, द इनकम टैक्स लॉ सिंस बिगिनिंग हैज टू अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन एंड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टू। The AS 1, which was earlier prevailing, was for disclosure of accounting policy, and AS 2 was for prior period item, changes in accounting policies and extraordinary item and all. So there were only two accounting standards for the purpose of income tax law before the ICDS came into place. और ऐसा discussion बार बार चलता रहा कि सब income tax के purposes से भी accounting standards अलग से लेकर क्या है। So therefore with that particular view, subsequently the tax accounting standards were prepared, we did not get notified. Halka sa slow karna beta, halka sa pehla knob hai na, nahi ye bas theek. So jo change tha, that was from AS1 AS2 from income tax to the tax accounting standard. Fir tax accounting standard ke idea ko bhi drop kar diya और उसकी जगह इनकम कंप्यूटेशन एंड डिस्क्लोजर स्टैंडर्ड्स लेकर के आए। हमें क्या फर्क पड़ता है? इनकम कंप्यूटेशन डिस्क्लोजर स्टैंडर्ड डज नॉट हैव एनी कोरिलेशन टू हाउ यू मेंटेन योर बुक्स ऑफ अकाउंट डॉक्यूमेंट। कोई फर्क नहीं पड़ना सर, आप बुक्स ऑफ अकाउंट डॉक्यूमेंट कैसे भी मेंटेन कर लो, इनकम कंप्यूटेशन डिस्क्लोजर स्टैंडर्ड्स ये कहते हैं कि जब आपकी इनकम का कंप्यूटेशन किया जाएगा इनकम टैक्स पर्पजेस से, तो उस समय सर ये आईसीडीएस लागू हो जाएंगे। And as against the proposed 12 ICDS, the government has notified 10 ICDS. Initially, government ने 10 ICDS किए, जो सर एक साल postponed हो गए, और उसके बाद में अब Finance Act 2017-18, if I am correct, वहां से सर लागू हो रहे। So लगने तो थे सर ये हमारे लिए assessment year 16-17 से, फिर एक साल के लिए ये आगे इनको postponed कर दिया। तो this is also one of the way कि government आज नहीं तो कल उस चीज को लागू कर ही देती है, तो ऐसा रिलैक्सेशन करके एक साल बाद इन्होंने लागू किया। अब इनकम कंप्यूटेशन एंड डिस्क्लोजर स्टैंडर्ड नाम से ही बड़ा क्लियर है कि आपको इनकम का कंप्यूटेशन इन स्टैंडर्ड्स के हिसाब से करना पड़ेगा, और अगला वर्ड आया सब डिस्क्लोजर स्टैंडर्ड, तो डिस्क्लोजर्स भी देने पड़ेंगे। नाउ दिस डिस्क्लोजर कुड बी द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द असेसी, और वेयर देर इज एन ऑडिट प्रपोजिशन लाइक 3CD, देन इट इज इवन द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द चार्टर्ड अकाउंटेंट हु इज गिविंग अ सर्टिफिकेट that the disclosure required as per these particular ICDS are duly there in the reporting to the income tax department. So a type of standardization in computation of income, and on a bigger side, ICDS is well set to have preponing the income computation and postponing the expenditures or the postponing the claim of losses to the assessee. Ye kahin na kahin sir jab hum apna discussion karenge to usme you will see this kind of reflection would be coming. So ICDS जो लेकर के आए, अब अगला पॉइंट ये दैट वेदर इट अप्लाइज टू ऑल द असेसी और इट अप्लाइज टू सर्टेन असेसीज हु आर सब्जेक्ट मैटर ऑफ टैक्स ऑडिट, कैन इट बी ऑल्सो इक्वली अप्लाइड टू द कंपनीज हु आर कंप्यूटिंग द मैट, वेदर इट विल हैव एन इंपैक्ट इन EMT कंप्यूटेशन, वेदर द असेसीज हु आर ऑफरिंग द प्रिजम्प्टिव इनकम आर दे ऑल्सो कवर्ड, आर द फॉरन कंपनीज दे आर ऑल्सो कवर्ड अंडर ICDS पैरामीटर्स और नॉट। So before moving into answering to those questions, let me read section 145, which I said is the genesis of ICDS. And this section 145 reads, income chargeable under the head profits and gains of business or profession. Aap act na bhi kholiye, sun lijiyega, main act par aaj zyada nahi chalunga. Income chargeable under the head profits and gain of business profession or income from other source shall, subject to the provisions of subsection 2, be computed in accordance with either cash or mercantile system of accounting regularly employed by the assessee. This is not a new thing to us. We already know that PGBP mein aur other source mein income ka computation cash basis par ya mercantile basis par at the option of the assessee hota hai, and once he has opted a method, he has to regularly follow the same. Fir assessee ko sab wo particular method regularly follow karna padta hai. And it also makes us learn that only in the case of profits and gain of business provision, that is PGBP, and in the case of other source only, we apply the method of accounting. In all other three heads, we are not supposed to see
that whether method of accounting is adopted by the assessee or not, because their computation is not dependent on the method of accounting. So the other question which will now come front for us is that whether therefore, because section 145 is saying that it is PGBP and other source which has to apply cash or mercantile, the ICDS would also be applicable only to these two heads of income, or ICDS would have an applicability to all the sources of income? A very important question. And such kind of question which I am posing up before you, ki sahab ye cheeze aapko conceptual samajhni hai, to main ye manta hu sir ki ye jo cheeze main aapke samne rakh raha hu initial discussion ki, inko main exam point of view important manta hu ki aapse kuch elementary basic question ICDS ki applicability par puche jane chahiye, vanaspat straight away computation based query. And computation based query, if asked to you, I will try to give you some 2-3 example of those things also which may be important from exam point of view. कंप्यूटेशन बेस्ड क्वेरी को भी हम कैसे अटेंड कर सकते हैं स्पेसिफिक केसेस में. सो माय क्वेश्चन वाज कि साहब ये जो पीजीबीपी है और अदर सोर्स है, इसी में ही आईसीडीएस लगेंगे या सब एड्स में लगेंगे? मैं एक बार आगे चलता हूं. ये बोलता है सर सबसेक्शन 2 सेंट्रल गवर्नमेंट में नोटिफाई इन द ऑफिशियल गजेट फ्रॉम टाइम टू टाइम इनकम कंप्यूटेशन एंड डिस्क्लोजर स्टैंडर्ड्स टू बी फॉलोड बाय एनी क्लास ऑफ असेसीज और इन रिस्पेक्ट ऑफ एनी क्लास ऑफ इनकम. ठीक है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट लेकर के आएगी सर इनकम कंप्यूटेशन एंड डिस्क्लोजर स्टैंडर्ड जो असेसीज को उनकी कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम में ध्यान रखना है. वेयर द आईओ इज नॉट सेटिस्फाइड अबाउट द करेक्टनेस और कंप्लीटनेस ऑफ अकाउंट्स ऑफ द असेसी और द मेथड ऑफ अकाउंटिंग प्रोवाइडेड इन सबसेक्शन 1 हैज नॉट बीन रेगुलरली फॉलोड बाय द असेसी और इनकम हैज नॉट बीन कंप्यूटेड इन अकॉर्डेंस विद द स्टैंडर्ड्स नोटिफाइड अंडर सबसेक्शन 2 दैट इज ICDS द असेसिंग ऑफिसर मे मेक एन असेसमेंट इन द मैनर प्रोवाइडेड इन सेक्शन 144. सो देयरफॉर वी कैन ऑल्सो लर्न that if the ICDS are not duly followed by the assessee which he was supposed to follow, then his assessment may be completed in the manner of best judgment assessment under section 144. ठीक है, तो सर 144 में best judgment assessment की circumstances आप सब जानते हैं. वो circumstances पर मैं बोलता हूं कि list exclusive है, लेकिन सर यहां पर जो law कहना चाहता है वो ये है that they expect you that you should follow ICDS. If you could not implement the ICDS properly in your computation of total income, then you will complete the assessment in the manner of section 144. It means what? वो अपने आप उन ICDS को impact देगा और accordingly आपकी income का computation करके देगा. तो मैंने सर अभी तक केवल इतनी बात करी कि पहले सर हमारे पास AS1, AS2 income tax में हुआ करते थे. जो सर accounting AS1 और AS2 वाले अगर मैं इसे comparison करूं, तो सर AS1 तो similar था, लेकिन AS2 inventories की जगह यहाँ पर प्रायर पीरियड आइटम एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम चेंजेस इन अकाउंटिंग पॉलिसी डील कर रहा था. अब हमारे पास उसको रिप्लेस करके टैक्स अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स भी नहीं आए, ICDS आए. आपको बुक्स के प्रिपरेशन में ICDS को ध्यान रखने की आवश्यकता नहीं है, आप रख लें तो बहुत अच्छा, नहीं तो कोई जरूरत नहीं. लेकिन व्हेन यू विल ऑफर योर टोटल इनकम कंप्यूटेशन, देन इन टोटल इनकम कंप्यूटेशन यू हैव टू सर्टनली अप्लाई द ICDS. देन अ क्वेश्चन वुड कम दैट दिस ICDS इज एप्लीकेबल ओनली ऑन टू हेड्स ऑफ इनकम or is it applicable on all heads of income? The answer is ICDS are applicable only when there are two heads of income related income in the hands of the assessee, that is PGBP or other source income. It means aapke liye simple ho gaya sir, salary mein, house property mein, other source mein aapko ICDS follow karne ki avashyakta hi nahi hai. To ab maan lijiye aapko exam mein koi question aisa bole ki ek assessee sir house property ki income compute kar raha hai, usne accrual method follow kar liya hai, to kya subsequently uske ICDS ke एप्लीकेबिलिटी आएगी या नहीं आएगी? यू हैव टू सिंपली से ICDS डज नॉट ऑपरेट इन द केस ऑफ हाउस प्रॉपर्टी रिलेटेड इनकम, इट ऑपरेट्स ओनली इन पीजीबीपी एंड इन रिलेशन टू अदर सोर्स इनकम. ठीक है, अगली इंपॉर्टेंट बात, ICDS इज इवन नॉट एप्लीकेबल व्हेन यू आर फॉलोइंग कैश सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग. ICDS इज इवन नॉट एप्लीकेबल व्हेन यू आर फॉलोइंग कैश सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग. सो इफ यू आर इन टू मर्केंटाइल सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग, देन ओनली ICDS इज एप्लीकेबल. ओके, तो सर ये दो बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं. एक पीजीबीपी और अदर सोर्स पर लगता है, दूसरा तब लगता है जब आप मर्केंटाइल सिस्टम फॉलो कर रहे हैं, कैश के अंदर यह चीज एप्लीकेबल नहीं होगी. अब सर इसके बाद में मैं आगे बढ़ता हूं. मैंने अपनी इनिशियल स्लाइड में लिखा सर कि कुछ बैकग्राउंड बैठाना है, वो मैंने आपको बोला. जनरल प्रिंसिपल्स पर अभी हम चर्चा और करेंगे. लिस्ट ऑफ ICDS की अगर मैं बात करूं तो सर आपके सामने एक बार लिस्ट ऑफ ICDS लेकर के आता हूं. दिस लिस्ट इज हैविंग 10 ICDS. सो नंबर 1 ICDS सर डिस्क्लोजर ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी, नंबर 2 वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंटरीज, नंबर 3 कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट, नंबर 4 रेवेन्यू रिकॉग्निशन, नंबर 5
tangible fixed asset, tangible fixed asset. So it means there are other than tangible fixed asset where this particular ICDS may not apply, like in the case of intangible assets. Okay, so we will check it. Then ICDS 6 bola sir, effect of changes in foreign exchange rate. Iske baad ICDS 7 sir, inhone government grants par hai. Iske baad ICDS 8 securities par, ICDS 9 borrowing cost par, aur ICDS 10 provisions par, contingent liabilities par aur contingent assets par. So ye sir 10 ICDS ye lekar ke aaye hain. मैंने रिस्पेक्टिवली उसके सामने कंपैरेटिव एएस का भी रेफरेंस दे दिया, ठीक है, कि हम उसके कॉन्टेक्स्ट को हो सकता है ध्यान में रखते हुए अपने आगे वाले डिस्कशन को करें। चलिए मैं अपनी इनिशियल स्लाइड्स पर फिर आता हूं। मैंने कुछ क्वेश्चन का आंसर आपको दे दिया, कुछ का आपको दोबारा आंसर देता हूं सर। अब मैं एक एक पॉइंट यहां से पढ़ता जाता हूं। फाइनेंस एक्ट 2014 अमेंडेड सेक्शन 145(2) ऑफ द एक्ट टू सब्स्टिट्यूट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स विद द वर्ड्स इनकम कंप्यूटेशन एंड डिस्क्लोजर स्टैंडर्ड। CBDT constituted accounting standard committee which had earlier issued 14 tax accounting standard in 2012. On the basis of the suggestion and comments received from the stakeholders, CBDT has revised and issued 12 draft ICDS for public comment. On 31st of March 2015, central government has notified 10 out of 12 draft ICDS which will be applicable from 1st of April 2015. The introduction of ICDS may significantly alter the way companies compute their taxable income. This we will discuss. As covered, ICDS are applicable for computation of income chargeable under the head PGBP and income of other sources. Assessee is covered. Very important point, sir. ICDS applies to all the taxpayer, no turnover level. So a question which should come in my mind is, what would be when you are into 44AD? Aap sab 44AD mein hai, toh phir aap par ICDS kaise lagega, sir? 44AD वाला ना तो कैश फॉलो करता है ना मर्केंटाइल फॉलो करता है, वो तो देख रहा है जी ग्रॉस असेट उसका 8%। तो सिंस इन द केस ऑफ 44AD प्रपोजिशन द असेसी इज नॉट सपोज्ड टू मेंटेन बुक्स ऑफ अकाउंट डॉक्यूमेंट, द ICDS एप्लीकेबिलिटी वुड नॉट टेक प्लेस। ICDS की एप्लीकेबिलिटी 44AD वाली सर्कमस्टेंसेस में, यानी द असेसीज व्हिच आर इनटू 44AD दे आर नॉट कवर्ड इनटू ICDS एप्लीकेबिलिटी। दिस इज अ जनरल अंडरस्टैंडिंग, नॉट वेरी क्लियरली मेंशनड इन सेक्शन 145, but this is a derived interpretation. Because they are not supposed to maintain books of account document, they will not be covered into for the purposes of their income which is generated under section 44AD under ICDS applicability. Conflict between law and ICDS, an important point sir, sometime it may happen. See, ICDS are notified by CBDT, it does not become law. Ye law nahi hai sir, ye act nahi. ये एक्ट से पावर लेकर के, डेलीगेटेड पावर लेकर के ICDS सरकार सीबीडीटी लेकर के आई। तो सर कभी कभी ऐसा हो सकता है कि इनकम टैक्स लॉ में और ICDS में कॉन्फ्लिक्ट हो जाए, तो विच विल प्रिवेल सर, वी ऑल नो इट शुड बी द एक्ट विच शुड बी प्रिवेलिंग। तो सर ये बात यहां पर भी हम समझेंगे दैट द ICDS इफ हैज अ कॉन्फ्लिक्ट टू द प्रोविजंस ऑफ इनकम टैक्स लॉ, देन द प्रोविजंस ऑफ इनकम टैक्स लॉ शेल प्रिवेल ओवर द ICDS। ओके, नेक्स्ट पॉइंट विच कम्स इज वॉट वेन a situation would arise where there is a Supreme Court judgment, there is a High Court judgment which is contrary to the ICDS. There are number of judgments where the law is not clear and because of the judiciary giving the favor to the assessee, we have been following those interpretation. Maybe some of them may be still overridden or some of them may have not been dealt into ICDS. This question has also not been answered as much and therefore we can say sir, कि अगर सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है तो ICDS भी उसको तो ओवरराइड कर नहीं सकता जनरली, लेकिन प्रैक्टिकल एप्लीकेबिलिटी यही होगी क्योंकि रेवेन्यू अथॉरिटीज के लिए तो ICDS मैंडेटरी हो चुके हैं, यानी वो तो सर असेसी की इनकम का कंप्यूटेशन ICDS से ही करने वाले हैं। अब आपको हो सकता है कोई केस लॉ फेवरेबल हो और आप उससे आपत्ति करना चाहते हो, एंड यू विल सी सच एग्जाम्पल विद मी इन कमिंग डिस्कशन, देन व्हाट विल हैपन कि आप हो सकता है उस जजमेंट से चल रहे हो, ICDS ने कोई चीज को चेंज कर दिया हो, तो सर इस मामलों पर लिटिगेशन होंगे, बट बाय डिफॉल्ट हमारे को कोशिश करना है कि ICDS को एज सच अप्लाई करने का कोशिश करें। चलिए मर्केंटाइल सिस्टम पर मैंने आपको बोल दिया सर, ICDS अप्लाइज ओनली टू टैक्स पेयर फॉलोइंग मर्केंटाइल सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग। सो ऑन अ लाइटर नोट आई में से आप कैश फॉलो करिए, आप पर ICDS का कोई पर्टिकुलर प्रभाव नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट, ICDS आर नॉट एप्लीकेबल इन द फॉलोइंग सर्कमस्टांसेस वेयर द असेसी फॉलोज कैश सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग वेयर द इनकम चार्जेबल टू टैक्स कंप्राइजेस ऑफ इनकम अदर देन प्रॉफिट्स एंड गेन ऑफ बिजनेस प्रोफेशन और इनकम बाय वे ऑफ अदर सोर्स। ठीक है, तो सिंपल वे है, आप भी समझते हैं। वेदर ICDS अप्लाई इन द केस ऑफ प्रिजम्प्टिव टैक्सेशन, आई हैव ऑलरेडी आंसर्ड इन नेगेटिव कि वहां पर सर नहीं लगना चाहिए। ICDS इंपैक्ट ओवर मेंटेनेंस ऑफ बुक्स ऑफ अकाउंट्स, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सर,
कि आईसीडीएस बुक्स ऑफ अकाउंट को कैसे प्रभावित करेगी। मैं कह रहा हूं सर कोई लेना देना नहीं है, आपके अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जरूर बुक्स कैसे मेंटेन करनी है, ट्रू एंड फेयर प्रेजेंटेशन कैसे देना है उसको कवर करते हैं, लेकिन सर आईसीडीएस का उससे लेना देना नहीं है, ये केवल कंप्यूटेशन है। सपोज आपको एक ऑप्शन दिया जाता कि टैक्स अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बना देते, समझना जरा ध्यान से, आपको एक ऑप्शन दे दिया जाता कि टैक्स अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनाए या इनकम कंप्यूटेशन डिस्क्लोजर स्टैंडर्ड बनाए, विच वुड यू प्रिफर, आईसीडीएस और टैक्स अकाउंटिंग स्टैंडर्ड? आई एम जस्ट आस्किंग अ रॉ क्वेरी, आपको क्या लगता है सर, टैक्स अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होने चाहिए या आईसीडीएस होना चाहिए? आईसीडीएस होना चाहिए, कितने सीए फेवर में है सर? टैक्स अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के कितने सीए फेवर में सर? इट वुड हैव नॉट बीन प्रॉब्लमेटिक फॉर द गवर्नमेंट इन नोटिफाइंग टैक्स अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, वो तो बनी गए थे, ठीक है, फिर क्यों नहीं दिए सरकार ने? क्योंकि आपको दो सेट ऑफ बुक्स ऑफ अकाउंट डॉक्यूमेंट मेंटेन करनी पड़ती, एक तो करते अपने स्टेक होल्डर्स को दिखाने के लिए कि साहब ट्रू एंड फेयर व्यू ऐसे आता है, दूसरा रेवेन्यू के पर्पजेस से फिर अलग से एंट्रियां पास करते रहते, तो सर दो सेट ऑफ बुक्स ऑफ अकाउंट डॉक्यूमेंट तो हमने आज तक ही नहीं मेंटेन करना सीखा। सो देयरफॉर सर टैक्स अकाउंटिंग स्टैंडर्ड द कॉन्सेप्ट इटसेल्फ वाज नॉट एक्सेप्टेबल एंड देयरफॉर दैट हैज बीन ड्रॉप्ड एंड इट्स प्लेस आईसीडीएस आर देयर। चलिए मैं आगे चलता हूं सर, वेदर आईसीडीएस हैव एन इंपैक्ट ऑन मिनिमम अल्टरनेट टैक्सेशन और नॉट? आप बिना आंसर देखे सर आपको क्या लगता है आईसीडीएस का मैट पर इंपैक्ट आना चाहिए, कितने सीए मानते हैं कितने नहीं मानते सर? नहीं आना चाहिए। क्यों नहीं आना चाहिए सर? क्योंकि आईसीडीएस बुक प्रॉफिट से लेना देना कर ही नहीं रही, और बुक प्रॉफिट हम कहां से डिराइव करते हैं? बुक्स ऑफ अकाउंट डॉक्यूमेंट से, और बुक्स ऑफ अकाउंट डॉक्यूमेंट डायरेक्टली आईसीडीएस से इफेक्ट हो ऐसा नहीं है, वो आपके कंपनी लॉ से चल रही है। तो प्राइमा फेसा इट कैन बी सेड दैट मैट कंप्यूटेशन शुड नॉट हैव एन इंपैक्ट बिकॉज ऑफ आईसीडीएस एप्लीकेबिलिटी। ये एप्लीकेबिलिटी जो आएगी आईसीडीएस की वो आपके नॉर्मल टोटल इनकम की कंप्यूटेशन पर आनी चाहिए, वो आपके मैट को प्रभावित नहीं करनी चाहिए। अब सर ऐसे ही मैंने एक क्वेश्चन अनआंसर्ड छोड़ दिया, वेदर आईसीडीएस हैव एन इंपैक्ट ऑन अल्टरनेट मिनिमम टैक्स और नॉट? क्या आईसीडीएस का इंपैक्ट सर अल्टरनेट मिनिमम टैक्सेशन पर आना चाहिए या नहीं आना चाहिए? आना चाहिए कितने लोग मानते हैं सर, नहीं आना चाहिए कितने लोग बोलते हैं? अब देखिए कुछ स्टूडेंट ने हो सकता है अभी अल्टरनेट मिनिमम टैक्स मेरे साथ नहीं पढ़ा, ठीक है, लेकिन हम ऐसा समझते हैं सर, एक्सेप्ट कॉर्पोरेट एसोसिएशंस ऑल अदर एसोसिएशंस इंक्लूडिंग इंडिविजुअल पार्टनरशिप फर्म एलएलपी एओपी बीओआई इफ ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ कंप्यूटेशन ऑफ देयर टोटल इनकम दे हैव क्लेम्ड थ्री टाइप ऑफ डिडक्शन 10AA चैप्टर 6 ए पार्ट सी और 35AD। तो हम करते क्या है सर, उनकी टोटल इनकम निकालते हैं इन तीनों डिडक्शंस को एग्जम्पशंस को ध्यान रखने के बाद, और फिर सर हमारे को सेक्शन बोलता है 115JD, ठीक है, JC, वो ये कहता है सर कि आप एक काम करिए आपकी टोटल इनकम में फिर से ऐड कर दीजिए 10AA, फिर से ऐड कर दीजिए 35AD सब्जेक्ट टू सर्टेन एडजस्टमेंट, और फिर से ऐड कर दीजिए चैप्टर 6 से पार्ट सी, और ये जो वापस से आप ऐड करेंगे इससे जो आपके पास फिगर आएगा वो कहलाएगा एडजस्टेड टोटल इनकम। इस एडजस्टेड टोटल इनकम का 18.5% निकाल दीजिए और इसको सर कंपेयर कर लीजिए नॉर्मल टैक्सेबल इनकम पर निकाली टैक्स लायबिलिटी से, विच एवर इज हायर दैट विल बी द फाइनल टैक्स लायबिलिटी। जब हम सर मैट कंप्यूट करते हैं तो हम कलर बुक प्रॉफिट से लेते हैं, जबकि जब हम एएमटी कैलकुलेट करते हैं तो हम कलर टोटल इनकम कंप्यूटेशन से लेते हैं, और यदि सीए साहब टोटल इनकम का कंप्यूटेशन आईसीडीएस से चेंज होगा तो एएमटी पर इंपैक्ट आएगा। यू गॉट माई पॉइंट? व्हाट डिड आई से? मैं बोला साहब यदि आपका टोटल इनकम का कंप्यूटेशन, क्योंकि सर वहां बुक से कलर नहीं आ रहा है, एमटी कंप्यूटेशन में आपकी टोटल इनकम पहले आती है और टोटल इनकम से फिर बैकवर्ड जाकर के हम आईसीडीएस हम वापस से एडजस्टेड टोटल इनकम निकालते हैं। तो सर जब आपकी टोटल इनकम कंप्यूटेशन एक बार हो चुकी और उसी से दोबारा से आईसीडीएस के पर्पजेस से या एमटी के पर्पजेस से मैं एडजस्टेड टोटल इनकम पर जा रहा हूं, तो इसका मतलब सर यदि आईसीडीएस ने आपकी टोटल इनकम कंप्यूटेशन को इफेक्ट किया है तो वो आपकी एमटी की कंप्यूटेशन को भी इफेक्ट करेगा। टेक्निकल पॉइंट, इजी टू अंडरस्टैंड, ऐसा कोई बहुत बड़ा वो नहीं है इसके अंदर गाला मिली, लेकिन मैट और एएमटी का ये फर्क आपको ध्यान रखना है कि मैट सर हमेशा बुक प्रॉफिट से कलर लेता है जबकि एएमटी एसएससी की टोटल इनकम से कलर लेती है, इसलिए सर मैट पे आईसीडीएस का डायरेक्ट इंपैक्ट नहीं है परंतु एएमटी पर आईसीडीएस का इंपैक्ट आ सकता है। नेक्स्ट सर, व्हाट आर द कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ आईसीडीएस नॉन कंप्लायंस? वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट सर, कि आईसीडीएस अगर आपने कंप्लाय नहीं किया तो उसका क्या इंपैक्ट होगा? The law has not inserted, at least for time being, any penal provision if you do not comply with ICDS. In my opinion, if you do not follow ICDS, you have already seen section 144, which has said, 145, which has said, कि आपने यदि ICDS नहीं follow किए,
तो आपका असेसमेंट बेस्ट जजमेंट मैनर में हो जाएगा। तो सर अपने आप में बेस्ट जजमेंट असेसमेंट होना इज नॉट अ गुड थिंग, गुड साइन अगेंस्ट द असेसी, पहली बात। दूसरी बात सर, आपने तो आईसीडीएस नहीं लगाए पर ईओ ने आईसीडीएस लगाए, तो सर इसका पेनल कॉन्सिक्वेंस ये हो सकता है, इफ द ईओ विल एनहांस योर इनकम बिकॉज ऑफ आईसीडीएस एप्लीकेबिलिटी ऑन इज ओन, द सेम शुड फॉल इन टू न्यू सेक्शन 270A एंड देयर फॉर द मिस रिपोर्टिंग एंड अंडर रिपोर्टिंग इनकम काइंड ऑफ पोजिशन मे बी इनिशिएटेड अगेंस्ट द असेसी बाय डिफॉल्ट अंडर रिपोर्टिंग, और यदि डेलिबरेट ब्रीच है तो सर मिस रिपोर्टिंग तक भी मामला जा सकता है। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि डायरेक्टली तो कोई प्रोविजन नहीं है आईसीडीएस का नॉन कंप्लायंस का पेनल्टी से, लेकिन सर इंपैक्ट आएगा, असेसी को 270A में पेनल कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ सकते हैं। मैं आगे चलता हूं सर, हाउ डिस्क्लोजर्स अंडर आईसीडीएस आर टू बी मेड एंड वेयर टू बी मेड, द लॉ इज साइलेंट ऑन दिस मैटर के सब आईसीडीएस में जो आपको डिस्क्लोजर देने हैं वो डिस्क्लोजर कैसे देने हैं, कहां देने हैं। हो सकता है आने वाले टाइम में जो फॉर्म्स हैं उनके अंदर स्पेसिफिकली, मैंने ऐसा सुना है, आई एम नॉट गॉन थ्रू, फॉर्म 3CD के अंदर इन्होंने कुछ चेंजेस किए हैं, तो सर हो सकता है दे आर पर्टेनिंग टू द डिस्क्लोजर और दे मे बी पर्टेनिंग टू द इफेक्ट ऑफ एप्लीकेबिलिटी ऑफ आईसीडीएस, बट इन द इनिशियल फॉर्मेट आईसीडीएस डिड नॉट टेल अस कि सब आपको रिपोर्टिंग कहां करनी है, कैसे करनी है, बट यस डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स आर देयर। Whether ICDS will impact tax audit? Yes, sir, it should impact. I have already quoted 3CD आएगा. Panel consequences पर मैं आपको कह चुका हूं सर, मैंने इसमें स्लाइड में कंसीलमेंट पेनल्टी लिखा है, इन द न्यूअर कॉन्टेक्स्ट, अमेंडमेंट कॉन्टेक्स्ट, अमेंडेड कॉन्टेक्स्ट, इट शुड बी अंडर रिपोर्टिंग ऑफ पेनल्टी और मिस रिपोर्टिंग ऑफ इनकम रिलेटेड पेनल्टी। ओके, आफ्टर दिस आई विल डील विद सर्टेन स्पेसिफिक इश्यूज विच आई एम नॉट डिस्कसिंग नाउ, वंस वी विल डिस्कस देन आई विल कम अपॉन दीज पॉइंट दैट वेदर वी हैव डिस्कस्ड देम और नॉट। ICDS 1 is on accounting policies. You all know, sir, के fundamental accounting assumption चलती है था, going concern, consistency and accrual. All these fundamental accounting assumptions have been duly adopted in the ICDS 1 even. Yani, your business will continue, there is no need to discontinue, there is no intention to discontinue. Consistency, again, it is continuity, and accrual means that you will book your, so this accrual is saying, कि कैश सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग में आईसीडीएस लागू नहीं होगा, बिकॉज आईसीडीएस हैज द फंडामेंटल बेसिक एजम्पशन ऑफ, कल मैं एक कोई एग्जांपल पढ़ रहा था सर आईसीडीएस, उसमें ऐसा लिखा था दैट वन पर्टिकुलर पार्टी हु इज अ कंपनी इज फॉलोइंग मर्केंटाइल सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग, इन टर्म्स ऑफ देयर रिटायरमेंट बेनिफिट्स दे आर फॉलोइंग कैश सिस्टम, यानी जैसे ही सर उनको वो पर्टिकुलर ड्यूज खड़े होते हैं लाइक ग्रेच्युटी का ड्यूज, ठीक है, लीव एनकैशमेंट का ड्यूज, तो जब जब वो लायबिलिटी आती है तब वो उसको क्लेम कर लेते हैं। द क्वेश्चन विच अरोज वॉज कि क्या सर आईसीडीएस के पर्पजेस से ये नॉन कंप्लायंस है या नहीं। हैव यू गॉट माय पॉइंट व्हाट आई एम आस्किंग, दैट अ कंपनी विच इज, कंपनी इज ऑलवेज गोइंग टू फॉलो एक्रुअल सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग, तो सर जो कंपनी एक्रुअल सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग फॉलो कर रही है वो ये कहती है सर रिटायरमेंट बेनिफिट के लिए हमारी जो अकाउंटिंग पॉलिसी है वो कैश बेसिस पर रिकॉर्ड करने की है, तो उन्होंने सर एक्रुअल बेसिस पर कुछ भी नहीं रिकॉर्ड कर रखा। अब मान लीजिए यू आर टैक्स ऑडिटर और 3CD आपसे रिपोर्टिंग मांगता है, क्या आईसीडीएस 1 के हिसाब से आप इस अकाउंटिंग पॉलिसी को सीए साहब क्वालिफाई करना चाहेंगे या नहीं करना चाहेंगे, कितने चार्ट अकाउंटेंट्स क्वालिफाई करना चाहेंगे, यस वी शुड क्वालिफाई, कितने कहते हैं बोला नो नीड टू फॉर क्वालिफिकेशन, कोई क्वालिफिकेशन की जरूरत नहीं है सर, ठीक है समझना सर बात क्या है। आप मान लीजिए आज किसी कंसर्न की ऑडिट पर जाते हैं, ठीक है, और वहां ये फाइंड आउट करते हैं कि साहब इन्होंने बहुत सारे इनके एम्प्लॉय अगले साल रिटायरमेंट पर आ रहे हैं और ग्रेच्युटी बनेगी, ठीक है, लेकिन वो अगले साल बनेगी, और या आपको ऐसा दिख गया कि 31 मार्च की पोजीशन पर ग्रेच्युटी का कोई प्रावधान इन्होंने नहीं किया लेकिन 30 अप्रैल को 10 एम्प्लॉय एक साथ रिटायर हो गए और ग्रेच्युटी खड़ी हो गई। अब इशू क्या है, अकाउंटिंग पॉलिसी तो बोल रही है साहब कैश बेसिस पर रिकॉर्ड करेंगे, अगर मैं अक्रूवल से चलता हूं तो मेरी प्रूडेंस भी कहती है कि नहीं साहब मेरे को अर्लियर जाकर के उसको रिकॉर्ड फॉर करना चाहिए था। आईसीडीएस मान ही किसको रहा है सर, अक्रूवल को, और जब यदि ये अक्रूवल को मान रहा है तो देन इन दैट केस योर अकाउंटिंग पॉलिसी इन दिस पर्टिकुलर रिस्पेक्ट इज रॉन्ग, आपकी अकाउंटिंग पॉलिसी ही गलत है, क्योंकि आप फॉलो क्या करना चाहते हो, अक्रूवल, लेकिन इस वाले खर्चे के संदर्भ में सर आप क्या बोलते हो दैट फॉर दिस पर्टिकुलर एक्सपेंडिचर वी विल रिकॉग्नाइज ओनली ऑन कैश पेमेंट बेसिस, तो सर आपने बेसिक अक्रूवल के कॉन्सेप्ट को तोड़ दिया। मैं इसको वाइजी वर्जा भी कर सकता हूं कि सर सर्टेन फीस इज रिकॉग्नाइज्ड बाय द असेसी एट द टाइम ऑफ रिसीट ओनली, वेयर एज द असेसी इज फॉलोइंग अक्रूवल सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग,
take an example of a company which is converting certain, which is a NBFC and converting certain loans into a lower rate regime. क्योंकि उनको बहुत सारे प्रीपेमेंट होने लगे तो उनके मैनेजमेंट ने बोला भैया इनकी सबकी रेटें चेंज करो कम करके ले आओ. तो उन्होंने क्या किया, सब सबकी रेटें ऑटोमेटिक रेटें चेंज कर दी. तो सबकी रेट में एक एक डेढ़ डेढ़ परसेंट स्लैश किया. बट द मैनेजमेंट सेड दैट व्हाइल यू आर डूइंग सो यू आर सपोज टू चार्ज 0.25% फीस ऑफ द आउटस्टैंडिंग लोन अमाउंट. तो इस पर कॉन्फ्लिक्ट हुआ कि वेदर दिस 0.25% फीस is required to be collected before giving rate reduction benefit or can it be collected later also. Are you getting what I am saying? Conversion करना है 10% के loan को 9% पर लेकर के आना है. Question ये आया sir कि आपने management ने बोल दिया जी 0.25% fees ले लीजिए conversion करके lower rate कर दीजिए. अब बहुत सारे assessees अभी आए नहीं conversion कराने, उनको lower rate का benefit देना था. तो मैनेजमेंट ने बोला कोई बात नहीं, आप एक काम करिए सबको लोअर रेट का बेनिफिट तो दे दीजिए, फीस को बाद में कलेक्ट कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है. वो जो फीस सर बाद में कलेक्ट करनी थी वो फीस उन्होंने सिस्टम में अभी चढ़ाई नहीं, क्योंकि जिनकी आ गई उनकी तो सिस्टम में चढ़ गई, अकाउंट्स में चढ़ गई, लेकिन जिनसे अभी फीस आई नहीं वो इन्होंने अकाउंट्स में चढ़ाई नहीं. अब असेसमेंट में मामला खुला, असेसमेंट में वो बोला साहब जिनसे फीस नहीं आई आप अक्रूअल सिस्टम फॉलो करते हो वो भी सिस्टम में अक्रू करो और अक्रू करके हमारे को उसके ऊपर भी इनकम टैक्स लायबिलिटी दो. Have you got the point? तो सर क्या आपको लगता है ICDS की वजह से ऐसी फीस जो आई तो नहीं बकाया है उसके ऊपर आपको टैक्स लायबिलिटी देनी पड़ेगी? यस yes, कितने सीए मानते हैं सर, नो no, कितने सीए बोलते हैं, होप यू हैव अंडरस्टूड एक्रूअल का कॉन्सेप्ट है. ठीक है, यस आई मे गो बाय ICDS फॉर रेवेन्यू रिकॉग्निशन. रेवेन्यू रिकॉग्निशन पर भी देखूंगा सर, वहां पर फिर इस क्वेश्चन को आपके साथ डील करूंगा. परंतु बाय डिफॉल्ट मैं कह देता हूं सर, यदि मैं ग्रेच्युटी के एक्सपेंडिचर को एक्रूअल बेसिस पर लाऊंगा तो सर मेरी फीस भी जो ड्यू मैं कर चुका हूं उसको भी मेरे को सर इनकम में तो बुक करना पड़ेगा. एंड देयरफॉर यू एडिंग द सेम एज पर द ICDS इज वेरी करेक्ट. आप समझ गए सर, मैं जो आपको प्रैक्टिकल पुट दे रहा हूं ना ICDS का, ये आपको लेकर के चलना है. दैट दिस इज हाउ द ICDS विल हैव एन इंपैक्ट. आई विल डिस्कस फर्दर इन ICDS 4 कि किस प्रकार से सर इसमें कोई वेरिएशन आ सकता है या नहीं आ सकता. आई गो एड सर, इसके बाद इन्होंने बोला चेंज इन अकाउंटिंग पॉलिसी इज ऑलवेज अ डिबेटेबल इशू इन इनकम टैक्स लॉ. कि क्या सर चेंज इन अकाउंटिंग पॉलिसी परमिटेड है या नहीं है? बाय डिफॉल्ट आंसर सर नहीं नहीं सर पॉसिबल नहीं है. बट ऐसा कोई स्टैंडर्ड आंसर नहीं है सर कि चेंज इन अकाउंटिंग पॉलिसी इज नॉट पॉसिबल. इफ देर आर जेन्युइन रीजंस रीजनेबल कॉज फॉर द सेम यस यू मे चेंज द मेथड ऑफ अकाउंटिंग, यू मे चेंज इवन द अकाउंटिंग पॉलिसी. देखिए मेथड ऑफ अकाउंटिंग चेंज करना भी संभव है और मैं उसको ICDS से नहीं डील करूंगा, परंतु सर अकाउंटिंग पॉलिसी भी चेंज करना संभव है. सो दिस वुड डिपेंड ऑन द डिस्क्रिशन ऑफ द असेसी सब्जेक्ट टू सर्टेन लॉजिक्स टू बी सेटिस्फाइड. नेक्स्ट सर, डिस्क्लोजर ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी वो देना सर असेसी की जिम्मेदारी है. मेजर कंसिडरेशन इन सिलेक्शन ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी इन एस वन वी फॉलो प्रूडेंस सब्सटेंस ओवर फॉर्म एंड मेटेरियलिटी. ICDS इज नॉट डीलिंग विद प्रूडेंस. ठीक है, हाउ डज इट इंपैक्ट वी विल सी. ICDS 1 इज सेइंग साहब सब्सटेंस ओवर फॉर्म लेकर के चलना है. No recognition of mark to market losses or an expected loss unless the recognition of such loss is in accordance with the provisions of any other ICDS. Sir, क्या होता है mark to market losses किए जाते हैं in terms of investments. तो क्या सर mark to market losses को ICDS मानता है या नहीं मानता? तो इसके ऊपर सर बहुत clarity नहीं है, rather negative opinion ये है कि सर mark to market losses को income tax law recognize नहीं करेगा ICDS के ambit से, और नहीं करेगा तो इसका नुकसान सर investment companies को होगा कि वो तो सर मार्क टू मार्केट करके वैल्यू कम कर लेगी और जितना लॉस है सर उतने का प्रोविजन बुक्स में बना देगी. लेकिन ICDS अभी भी, क्योंकि सर हमारी प्रूडेंस ही हमारे को ये कहती है लॉस दूर से भी दिखता है तो रिकॉग्नाइज कर लो, और प्रॉफिट जब तक सर्टेन नहीं होता तब तक रिकॉग्नाइज करो. मैंने तो यही सीखा है सर प्रूडेंस में. लेकिन सर इनकम टैक्स ने क्यों प्रूडेंस छोड़ा ICDS में, आप समझ गए इसका फर्क? क्योंकि प्रूडेंस ले लेते तो फिर प्रोविजन जो बनाते वो अलाउड हो जाते, और इन्होंने प्रूडेंस को जानबूझ करके ड्रॉप करना उचित समझा. समझा? मेटेरियलिटी के बारे में भी सर ये साइलेंट हो गए. साइलेंट क्यों हो गए सर? बोला जी मेटेरियल हो इमेटेरियल हो, अगर इनकम पर इंपैक्ट है तो हमारे को तो रिपोर्ट करो. कई बार कुछ ट्रांजेक्शन, जैसे मैं फीस की बात करूं सर, इंटरेस्ट इनकम इज 100 करोड़, फीस इज ओनली 0.5 करोड़. तो सर मेटेरियलिटी के टर्म्स फीस इतनी सिग्निफिकेंट नहीं है, लेकिन सर उस 0.5 में से भी यदि 0.1 करोड़ की फीस कलेक्ट नहीं हुई और मेटेरियलिटी यहां से उड़ा लिया गया तो इसका इंपैक्ट क्या होगा? इवन द 10 लाख रुपीस फीस इज रिक्वायर्ड टू बी रिपोर्टेड फॉर ICDS पर्पस. हैव यू गॉट माय पॉइंट व्हाट आई एम सेइंग? ठीक है, आगे चलता हूं सर. इसके बाद में
मेटरलिटी, नो कंसेप्ट ऑफ मेटरलिटी इन ICDS लाइक ES1, सो नो लाइकली सिग्निफिकेंट टैक्स इंपैक्ट एज सच. इन द एब्सेंस ऑफ मेटरलिटी कॉन्सेप्ट, कंसिडरेबल टाइम एंड कॉस्ट विल बी इन्वॉल्व मेकिंग ट्रिवियल एडजस्टमेंट इन नेट प्रॉफिट एज पर द बुक्स ऑफ अकाउंट टू अराइव एट PGBP, सिंस अथॉरिटीज में इंसिस्ट ऑन स्ट्रिक्ट एप्लीकेशन ऑफ ICDS इवन ऑन स्मॉल वैल्यू आइटम्स. ये मैंने आपको बोला सर, मैं आगे चलता हूं. प्रूडेंस बेस्ड अपॉन कंसेप्ट ऑफ प्रूडेंस, AS1 precludes recognition of anticipated profit and requires recognition of expected losses. तो सर AS1 तो ये चीजें चाहता है, पर क्या बोलता है, ICDS provides that expected loss or mark to market loss shall not be recognized unless permitted by any other ICDS. कोई और ICDS आपको permit कर देगा तो आप कर लेना, नहीं तो सर वो आपको recognize नहीं करने देगा. To avoid differential treatment for recognition of income and losses, however ICDS is silent on mark to market gain. ICDS मार्क टू मार्केट गेन पर नहीं बोल रहा. हम उल्टा भी तो कर सकते हैं सर, मार्क टू मार्केट गेन हुआ और वो हमने P&L में रिकॉग्नाइज कर दिया, अब क्या आप लोग चाहोगे उसके ऊपर असेसी इनकम टैक्स दे? बोलिए क्या लगता है आपको, यस देना चाहिए, फिर कितने लोग बोलते हैं? ठीक है, तो आप समझ गए सर, ये बदले की कार्यवाही है. जब मार्क टू मार्केट लॉसेज हैं और आप हमारे को रिकॉग्नाइज नहीं करने देते, तो फिर मार्क टू मार्केट गेन में हम काहे को आपको टैक्स लायबिलिटी देंगे? लेकिन सर मार्क टू मार्केट गेन को यदि आपने P&L में रिकॉग्नाइज कर लिया तो उसको हटाओगे कैसे? दिक्कत ये है. Are you getting my point what I am saying? See, mark to market gain हो चाहे loss हो, loss तो P&L में debit मिलेंगे, बोलेंगे prudence ही नहीं है भैया उड़ा दो. लेकिन mark to market gain आपके P&L में यदि आपने credit ठोक दी, तो credit कैसे हटाओगे बाद में income computation में? You may आप income computation में हटाओ, लेकिन वो आपत्ति कर देगा जी आपके P&L में तो पड़े हैं mark to market gain, तो हम क्यों ना ले लें इसको? This is questionable. This is not specifically mentioned in ICDS. What about mark to market gains? ठीक है, तो मैं भी सर उसको अभी अंडर क्वेश्चन ही छोड़ देता हूं, जब आएगी सिर पे तो देखेंगे. चलिए आगे चलते हैं सर. इन द एब्सेंस ऑफ प्रूडेंस एज कंसिडरेशन इन सिलेक्शन एंड चेंज ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी, देयर कुड बी सेवरल सिचुएशन विच कुड रिजल्ट इन अर्लियर रिकॉग्निशन ऑफ इनकम और गेन्स और लेटर रिकॉग्निशन ऑफ एक्सपेंस एज कंपेयर टू दैट अंडर AS इज द प्रोविजन फॉर वारंटी एक्सपेंसेस ऑन सेल्स मेड. ठीक है, क्या आप कोई प्रोविजन बनाते हैं प्रूडेंस की वजह से बनाते हैं? सारे प्रोविजन पर होगा सर, आप प्रोविजन प्रूडेंस की वजह से. एक और लॉ कहता है अक्रूअल फॉलो करो, दूसरी और वो प्रूडेंस दे नहीं रहा. ठीक है, तो सर इससे दिक्कत क्या आने वाली है कि हम जो जो प्रोविजंस बनाएंगे उन प्रोविजंस पर अभी भी क्वेश्चन मार्क है, जैसे पहले क्वेश्चन मार्क हुआ करता था इनकम टैक्स लॉ में. मैं आपको जनरली पढ़ाते समय PGBP बोलता भी हूं सर, प्रोविजंस एंड रिजर्व्स अनलेस स्पेसिफिकली अलाउड आर ऑलवेज डिसअलाउड. लेट मी सी दैट कैन वी क्लेम प्रोविजन व्हेन ICDS 10 वुड कम. ICDS 10 हमारे लास्ट डिस्कशन का पार्ट होगा सर, उसमें मैं प्रोविजंस पर फिर आपके साथ में चर्चा करूंगा. एन एम्बिग्युटी वुड अराइज ऑन डिडक्टेबिलिटी ऑफ लॉसेस विच आर नॉट कवर्ड इन एनी स्पेसिफिक ICDS इजी, करंटली नो स्पेसिफिक प्रपोज ICDS डीलिंग विद द मार्क टू मार्केट लॉसेस ऑन डेरिवेटिव. ये मैंने आपको बोल दिया सर कि अभी मार्क टू मार्केट पर बड़ी क्लैरिटी नहीं है. अब सर मैं दूसरे ICDS पर जा रहा हूं, वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्रीज. मैंने एक काम और किया सर, आई हैव गॉन थ्रू, आप एक बार ICDS खुद भी पढ़िएगा, वो AS जैसे लंबे चौड़े नहीं है, वो छोटे छोटे से लिखे हैं, बड़े इजीली हो जाएगा, आपको समझ भी आ जाएगा आपने क्या पढ़ा, हो सकता ना भी आए. अब द पॉइंट इज व्हाट सर, उसमें डिस्क्लोजर के संदर्भ में भी उन्होंने लिखा है. आप अगर RTP भी देखेंगे तो RTP में भी सर मैंने देखा कि चलो कोई तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन दिए होंगे स्टूडेंट्स को, तो देर वॉज नो प्रैक्टिकल क्वेश्चन इन RTP, वो तो केवल थ्योरेटिकल लिखते हुए चले गए उसको ICDS को. तो मैं फिर बोलता हूं सर, मेरी ओपिनियन तो ये है, अगर मैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू लूं तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू एलिमेंट्री क्वेश्चन जो कॉन्सेप्चुअल है वो आएंगे, अगर आएंगे तो. ठीक है, कंप्यूटेशन पर जो मेरे को लगता है वो मैं आपके साथ कमिंग डिस्कशंस में लूंगा. देखिए सर, वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्रीज किस किस के साथ डील करता है, ये कहता है दिस ICDS इज डीलिंग विद वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्रीज, कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्रीज, कॉस्ट ऑफ परचेज, कॉस्ट ऑफ सर्विसेज, कॉस्ट ऑफ कन्वर्जन एंड अदर कॉस्ट. डज नॉट डील विद ICDS 2 इज नॉट डीलिंग विद वॉट, वर्क इन प्रोग्रेस अराइजिंग अंडर कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट बिकॉज देर इज अ सेपरेट ICDS फॉर द सेम. वर्क इन प्रोग्रेस विच इज डेल्ट विथ बाय एनी अदर ICDS. शेयर्ड डिवेंचर एंड अदर फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट हेल्ड एज स्टॉक इन ट्रेड, क्योंकि उनके लिए ICDS 8 है तो वो ICDS 2 से कवर्ड नहीं है. प्रोड्यूसर्स इन्वेंट्रीज ऑफ लाइव स्टॉक, एग्रीकल्चर एंड फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स, मिनरल ऑयल, ओर्स एंड गैसेस टू द एक्सटेंट दे आर मेजर्ड एट नेट रियलाइजेबल वैल्यू, वहां भी ICDS नहीं लागू है ये वाला. मशीनरी स्पेयर विच कैन बी यूज ओनली इन कनेक्शन विद अ टेंजिबल फिक्स्ड एसेट and their use is expected to be irregular as it will be covered under ICDS 5. आपको याद रखने का आवश्यकता नहीं है, केवल मैंने ये चीज ICDS से पिक करी और यहां पर आपके रेफरेंस के लिए डाली. वैल्यू ऑफ ओपनिंग इन्वेंट्री कैसे लेंगे, और अगला क्वेश्चन है सर वैल्यूएशन करोगे कैसे. मैं पहले इस अगले क्वेश्चन को डील कर रहा हूं सर.
रॉ ने बड़ा सिंपल बोला सर आप वैल्यू कैसे करोगे जी, कॉस्ट ले लो या नेट रियलाइजेबल वैल्यू, वैल्यू ले लो जो भी इनमें से लोअर है वो ले लीजिए। अब नेट रियलाइजेबल वैल्यू क्या है सर, इट इज नॉट फेयर मार्केट वैल्यू, विच इज अ बेटर कॉन्सेप्ट, एफएमबी और नेट रियलाइजेबल वैल्यू। एफएमबी इज अ बेटर कॉन्सेप्ट और नेट रियलाइजेबल वैल्यू इज अ बेटर कॉन्सेप्ट। एफएमबी कितने लोग मानते हैं सर, नेट रियलाइजेबल वैल्यू कितने लोग बोलते हैं? अच्छा मैं इसको आपको एग्जांपल रखता हूं सर, जरा समझ। 10 लाख रुपए का कॉस्ट है, ठीक है, नेट रियलाइजेबल वैल्यू आपकी इसकी 12 लाख रुपए, तो आप क्या निकालोगे, वैल्यूएशन क्या लोगे इनकम टैक्स के पर्पजेस से, विच एवरेज लेस, तो आप क्या ले लोगे सर 10। ये 12 होकर के सर यदि 9 होती तो ये क्या ले लोगे कॉस्ट, ठीक है ना, सॉरी ये एनआरवी होती तो देन इन दैट केस आप फिर किसको ले लेते सर 9 लाख रुपए वैल्यू ले लेते, इससे असजी को फायदा होगा नुकसान होगा, बोलो फायदा होगा नुकसान होगा, नुकसान हो जाएगा कितने लोग बोलते हैं, फायदा हो जाएगा कितने लोग बोलते हैं, इट कैन डिपेंड, डिपेंड भी बोल सकते हैं कितने सी बोलते हैं, डिपेंड करना चाहिए, ठीक है। सी व्हेन योर कॉस्ट इज गेटिंग डिफ्लेटेड बिकॉज द एनआरवी इज लोअर देन द कॉस्ट, बाय डिफॉल्ट इट इज बेनिफिशियल टू यू, क्योंकि सर आपके प्रॉफिट कम हो जाएंगे। दिक्कत तब हो जाएगी जब कोई 8वें साल के लॉसेस पड़े थे और वो हमारे इस साल स्टॉक से एडजस्ट हो जाते हैं स्टॉक के वैल्यूएशन से, पर स्टॉक की वैल्यू गिर गई तो वो भी साफ हो गए, ठीक है, केवल ये पोजीशन हो सकती है, अदरवाइज तो कोई दिक्कत नहीं है सर, अदरवाइज तो मैं मानता हूं कॉस्ट और एनआरवी विच एवर इज लेस इज अ गुड कॉन्सेप्ट फॉर एप्लीकेबिलिटी। अब एनआरवी वर्सेज एफएमबी क्यों नहीं करते, ये चीज समझना सर। देखिए एफएमबी तो क्या है सर, के मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल दिस मोबाइल, आई विल नॉट सेल इट टू यू बट यस आई मेक एग्जाम्पल इट टू यू, सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू एग्जाम्पलीफाई, मान लीजिए मैंने ये 36,000 रुपए में खरीदा, मैं बार बार बताता रहता हूं, तो सर वो 36,000 की मैंने चीज खरीदी, उसके बाद में मुझे बड़ी महंगी लगती है कि 36,000 के फोन रखने पड़ते हैं, पर लोग कहते हैं नहीं यार यू आर चार्टर्ड अकाउंटेंट यू शुड मेंटेन अ गुड मोबाइल, ठीक है, तो दिखावे में भी कुछ कर लेना पड़ता है। सो सर 36,000 का ये मोबाइल लिया, मेरे को 6 महीने हुए, मैं इसके 6,000 वैल्यू कम कर देता हूं, आपसे फोन पर बात हुई, ठीक है, तो मैंने एफएमबी इसकी मान लीजिए पहले ही किसी दुकान वाले से लगवा ली, बोले जी कितने का बिकेगा, तो बोला जी 30,000 का तो बिक जाएगा मैं ले लूंगा, आपकी मेरी बात भी चल रही थी, मैंने कहा यार 30,000 रुपए लगा रहा है, तो आपने बोला ठीक है मैं 30,000 रुपए दे दूंगा, लेकिन मैं दिल्ली बैठा हूं, आपको दिल्ली तक पहुंचाने के 500 रुपए और खर्च करने पड़ेंगे। अब सर मेरी नेट रियलाइजेबल वैल्यू कितनी है, 29,500 है या 30,000 है, अब मैं वैल्यू किस पर करूं, 30 पे करूं 29,500 पे करूं, समझिए आप कहने का मतलब, ये एनआरवी का और एफएमबी का डिफरेंस है, इसकी एफएमबी तो है सर 30,000 लेकिन इसकी एनआरवी है 29,500, ठीक है, तो एनआरवी दो चीजों को माइनस कराती है एफएमबी से, एक जो उसको बेचने लायक बनाने में और खर्च करना है अभी आपको, ठीक है, और एक जो उसके ट्रांसफर से रिलेटेड एक्सपेंडिचर में आपको इनकर करना पड़ेगा, ये दोनों चीजें सर एनआरवी से घटेगी। आपको क्या कर सकता है सर एग्जाम में, 3 चीजें दे दे, कॉस्ट इतनी, एफएमबी इतनी, एनआरवी इतनी, ठीक है, तो कौन सी लोगे आप, कॉस्ट और एनआरवी विच एवर लेस, इस पर जाकर के स्टिक कर जाना। इज इट क्लियर सर, आई एम रिपीटिंग सर कि आईसीडीएस पर अभी क्वेश्चन आएंगे तो ईजी आएंगे, और इसलिए आईसीडीएस से बचने की कोशिश मत करना, इफ यू विल अटेम्प्ट इट, इट इज गोइंग टू बी बेनिफिशियल फ्रॉम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। मैं आपको ये कह देता हूं सर कि जो भी नया कॉन्सेप्ट आते हैं आप उन पर जरूर स्पेसिफिक स्टडी करके रखिए, क्योंकि सर और हम लोग जनरली हिच करते हैं एज अ ह्यूमन बीइंग नई चीज को कैप्चर करने से, आप नए को कैप्चर करिए आपको इजी क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है, तो सर आईसीडीएस में ऐसा क्वेश्चन आपसे बन सकता है, ये आपको ध्यान रखना है। अब सर मैं पीछे आता हूं कि अगला क्वेश्चन क्या आएगा सर, आईसीडीएस ट्रांजिशन होगा तो आपकी ओपनिंग वैल्यू क्या लोगे, क्योंकि पीछे से आ रही है, अब पीछे मान लो कॉस्ट ले रखी थी एनआरवी नहीं ले रखी थी, और इस साल से हमारा फाइनेंशियल ईयर 16-17 से आईसीडीएस लग गया, तो हमने क्लोजिंग स्टॉक को कॉस्ट और एनआरवी पे कर लिया, ठीक है, जबकि पहले हमारे पास ऑप्शन था कि हम कॉस्ट ले लेते या हम एनआरवी ले लेते या विचरी लेस ले लेते, जो हमारे पास ऑप्शन था वो ले लेते जो अच्छा लगता, लेकिन सर अब तो आईसीडीएस आने से मामला क्या क्लियर हो गया, आपको कॉस्ट या नेट रियलाइजेबल वैल्यू विच एवर इज लेस ही लेना पड़ेगा, ठीक है। अब ओपनिंग स्टॉक का क्या करेंगे उसके बारे में जरा चर्चा कर लेते हैं, वैल्यू ऑफ ओपनिंग इन्वेंट्री शुड बी द सेम एज प्रीसीडिंग ईयर क्लोजिंग इन्वेंट्री, चलो सर ये तो बढ़िया है, पीछे के वैल्यूएशंस चेंज नहीं हो रहे, चेंज नहीं हो रहे तो एटलीस्ट उतने एक्सटेंट तक आपका इनकम कंप्यूटेशन पर इंपैक्ट नहीं आ रहा, क्योंकि वो ब्लॉक करना पड़ेगा आपको उसको कि साहब ये तो पिछले साल लॉक हो गया, अब वहीं से आगे बढ़ना है। आगे बोलता है इन द केस ऑफ न्यूली कमेंस बिजनेस द वैल्यू ऑफ ओपनिंग इन्वेंट्री शैल बी द कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री, अनडाउटली इट शुड बी लाइक दैट,
केसेस ऑफ कन्वर्जन ऑफ कैपिटल एसेट इनटू स्टॉक इन ट्रेड, दिस यू ऑल अंडरस्टैंड सर, कि हम सेक्शन 45 सबसेक्शन 2 में बोलते हैं सर, यदि कोई एसएससी अपनी कैपिटल एसेट को स्टॉक इन ट्रेड में कन्वर्ट करता है तो फेयर मार्केट वैल्यू ऑन द डेट ऑफ सच कन्वर्जन शेल बी ट्रीटेड टू बी द फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन फॉर द पर्पज ऑफ कैपिटल गेन कंप्यूटेशन। और वो एफएमवी सर हमारी पीजीपीपी में क्या बन जाएगी, कॉस्ट बन जाएगी। एंड हियर आई रिमाइंड यू सर, व्हेनेवर देयर इज अ कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन आईसीडीएस एंड इनकम टैक्स लॉ, व्हिच प्रोविजन वुड प्रिवेल, इट विल बी द इनकम टैक्स लॉ। और इनकम टैक्स लॉ 45(2) बड़ा क्लियर है आज भी, और उसे मॉडिफाई किया नहीं गया। सो देयरफॉर व्हाट विल हैपन, योर एफएमवी ऑन द डेट ऑफ कन्वर्जन शुड बी ट्रीटेड टू बी द कॉस्ट फॉर द पर्पसेस ऑफ आईसीडीएस अंडरस्टैंडिंग। आई रीड इट अगेन, केसेस ऑफ कन्वर्जन ऑफ कैपिटल एसेट इन टू स्टॉक इन ट्रेड विद द इंटेंट टू कमेंस बिजनेस मे रिमेन अनइफेक्टेड ड्यू टू ओवरराइडिंग प्रोविजन ऑफ 45(2). इफ द बिजनेस इज कमेंस विद द एक्विजिशन ऑफ रनिंग बिजनेस ऑन स्लम सेल प्राइस, द प्राइस पेड वुड बी द कॉस्ट ऑफ ओपनिंग इन्वेंट्री। इन अ स्लम सेल व्हाट हैपेंस सर, कि आप कंसोलिडेटेड प्राइस पर कोई चीज खरीदते हैं, यूनिट खरीदते हैं गोइंग कंसर्न बेसिस पर, तो उसमें आपने स्टॉक का जो वैल्यू उधर अपियर हो रहा था वो वैल्यू आपकी बुक्स में कॉस्ट बन जाएगा। आगे चलता हूं। If partner takes over running business of the firm or LLP, the value agreed with other partners for inter-settlement shall be the cost for the partner. इसमें भी कोई डाउट नहीं है सर, पार्टनर बाहर जा रहे थे, एक पार्टनर माल लेकर के चला गया, माल का जो प्राइस उसके साथ तय किया वो उसकी कॉस्ट हो गई। आगे चलिएगा सर। How to determine cost? Cost can be determined by either of the following methods, that is FIFO method, weighted average method, specific identification of cost method or retail method. What is appearing to be disappearing here is standard cost method. वो यहाँ पर नहीं है सर। Method of valuation. ICDS does not permit standard cost method for the purpose of inventory valuation. However, methods accepted by ICDS are specific identification method, FIFO, weighted average cost and retail method. It may not have significant impact on the assessee not following a standard cost method. The same will have an impact on the taxpayer following a standard cost method for valuation of inventory for accounting purpose, who will need to adopt FIFO weighted average cost formula for tax purposes, that you understand. However, Companies Act 2013 permits standard cost method under cost record rules. Further, as per ICDS, method of valuation once adopted shall not be changed without reasonable cause. It would not have a significant impact since bona fide change may constitute reasonable cause. मेरे दो पॉइंट है सर, जरा समझना। Can an assessee by the after the applicability of ICDS determine that he is following the cost system for determination of value of his stock for income tax computation में वो accounting policy लेकर के चल रहा है कि वो cost पर stock को value करेगा, आपको इस पर आपत्ति है या नहीं है? कितने लोगों को आपत्ति है? बोला सर आपत्ति है। कितने लोग कहते सर कोई आपत्ति नहीं बनती यहां पर? आप समझे मैं क्या बोल रहा हूं सर? An assessee is saying that for income tax purposes he will continue to show his opening and closing stock at their stock, whether being an auditor you would object to same after reading ICDS or not. Yes, how many of you will object? How many of you say no objection is required sir? See, law is very clear. आपको valuation कैसे करना है सर? Cost और market price, हो गया सर मामला क्लियर। कॉस्ट और एनआरवी, विच एवर इज लेस, ऑप्शन ही नहीं है आपके पास में, ठीक है। लेकिन मैं अगला बोलता हूं, फॉर द पर्पज ऑफ डिटरमाइनिंग द कॉस्ट द असेसी इज फॉलोइंग फीफो मेथड और फॉलोइंग वेटेड एवरेज मेथड और फॉलोइंग स्पेसिफिक आइडेंटिफिकेशन मेथड, कैन यू चूज बिटवीन देम ऑन अ ईयरली बेसिस? समझिए आप क्वेश्चन क्या है सर। यस, तीन चार जो भी चीजें बोली उनमें से आप कुछ भी सेलेक्ट कर लीजिए, लेकिन आपने एक बार जो सेलेक्ट किया उसको कंसिस्टेंटली फॉलो करना है। हाँ, आप चेंज कर सकते हैं इफ द सर्कमस्टांसेस जस्टिफाई फॉर द सेम, अदरवाइज चेंज पॉसिबल नहीं। आगे सुनिएगा सर। वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्रीज इन द केस ऑफ सर्विस प्रोवाइडर, एएस 2 डज नॉट इंक्लूड वर्क इन प्रोग्रेस अराइजिंग इन द ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस ऑफ सर्विस प्रोडक्ट। आईसीडीएस स्पेसिफाइज that it does not apply to WIP which is dealt with by any other ICDS. इसका मतलब क्या है सर? ये कहना चाहता है construction contracts के जो stock के valuations आएंगे वो वाले तो ICDS 7 में आ जाएंगे, लेकिन बाकी की भी कोई services हो सकती है उनका भी ICDS valuation आपसे करवा देगा। और उससे क्या होगा सर, आप ऐसा समझिए कि if you are a professional और as a professional सर आपके पास में कोई ऐसा services है जो आपने अभी आधी दी है, आधी दिन है बाकी है, तो एक क्वेश्चन आएगा सर
कि आपने जितनी सर्विसेज कर दी, क्या उतनी सर्विसेज की कोई वैल्यू डिपार्टमेंट काउंट कर सकता है या नहीं कर सकता? आर यू गेटिंग माई पॉइंट व्हाट आई एम आस्किंग? यू आर अ प्रोफेशनल, आपने किसी को सर्विसेज दी, ठीक है, इंटरन ऑडिट किसी की 4 यूनिट की करनी थी, 3 यूनिट की इंटरन ऑडिट कर दी, क्या ये जो 3 यूनिट की इंटरन ऑडिट करी, ये आपका ICDS 2 वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्रीज में आ जाएगा क्या? अजीब सी बात है। यस, कितने लोग मानते आना चाहिए सर, कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट में आना चाहिए, उसमें तो नहीं आना चाहिए सर। तो क्या प्रोफेशनल को अब आप जरा समझिए, हम तो कैसे बिल रेज करते हैं, काम पूरा हुआ ठीक है उसके बाद में सर हम बिल रेज करते हैं, हो सकता है कुछ एडवांस हमने ले लिया, काम 3 यूनिट पर हमने इंटर ऑडिट पूरी कर दी, रिपोर्ट भी दे दी, 4th यूनिट की अभी ऑडिट चल रही है, रिपोर्ट देना बाकी है, इस दौरान फाइनेंशियल ईयर एंड हो गया, ठीक है, बिलिंग हमने करी नहीं, एक्रुअल सिस्टम फॉलो होना चाहिए, ठीक है। बोलिए, क्या आप इन 3 यूनिट का रेवेन्यू रिकॉग्निशन करना बनता है या नहीं बनता है? बनना तो चाहिए, कितने लोग बोलते हैं सर, नहीं बनना चाहिए, कितने लोग बोलते हैं, ठीक है। तो सर ये क्वेश्चन यहां से यदि मैं देखता हूं तो जरा नीचे देखिएगा, स्पेसिफाइज ICDS स्पेसिफाइज दैट इट डज नॉट अप्लाई टू WIP विच इज डेल्ट बाय एनी अदर ICDS, इज इट वर्क इन प्रोग्रेस फॉर योर प्रोफेशनल फर्म? क्या आपकी प्रोफेशनल फर्म के लिए ये वर्क इन प्रोग्रेस है? आप लोग रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं, हम लोग रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं, लेकिन सर ICDS, ध्यान दीजिए, मैंने बोला था प्रीपोनमेंट ऑफ इनकम करवा देगा, और सर ICDS की वजह से अब क्या हो सकता है, प्रोफेशनल्स एग्जीक्यूटिंग सर्विस कॉन्ट्रैक्ट मे बी कैप्चर्ड विद इन द एम्बिट ऑफ ICDS 2, और जरा आगे देखिएगा, वैल्यूएशन ऑफ सर्विस इन्वेंट्री टू बी लोअर ऑफ कॉस्ट और NRV, ठीक है। यानी सर ये लाइन मैंने जो लिखी है ये अपने आप में पुष्टि करती है कि सर्विसेज का भी वैल्यूएशन किया जाएगा, और वो वैल्यूएशन सर कॉस्ट या NRV पे कर दिया जाएगा। अब कॉस्ट कैसी सर, कि मैंने 3 टीम्स भेजी अलग अलग, उन 3 टीम्स की मेरी क्या तो कॉस्ट आ गई उस वर्क को करने की, या तो वो ले लेता हूं, ठीक है, या मेरी नेट रियलाइजेबल वैल्यू, क्लाइंट से झगड़ा हो गया 3 करने के बाद में, तो मेरे को लगता है सर फीस तो मेरी बन रही है अब तक 50,000 रुपए, लेकिन ये देगा मेरे को इसी काम के केवल 20,000 रुपए, तो मैं 20,000 रिकॉग्नाइज कर लूंगा। आर यू गेटिंग व्हाट आई एम सेइंग सर? दिस इज व्हाट इज इन कॉन्फ्लिक्ट ऑफ AS 2 वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्रीज है, ठीक है, ये भी तो इन्वेंट्रीज ही है सर, नाम तो इसका इन्वेंट्रीज ही है, ठीक है, जरा देखिएगा इसका नाम क्या है, तो यार इन्वेंट्रीज, ठीक है, लेकिन इन्वेंट्रीज होने के बावजूद ही अपने एम्बिट में किसको ले सकता है, सर्विस सेक्टर में। तो सर ये चीजें अब बड़ी होने वाली है, आप समझे कहने का मतलब, सर ये विजन आप लोगों को बनाना है, क्योंकि इफ यू विल टेक केयर अबाउट दिस पॉइंट देन यू विल बी एबल टू डिस्कस दैट हाउ द ICDS इंपैक्ट इज टू बी गिवन। चलिए मैं आगे चलता हूं सर, मैंने अपनी ओपिनियन रखी है, देयर मे बी डिफरेंट ओपिनियन, डिफरेंट माइंड्स ओवर दिस पॉइंट, बट यस दिस इज माय ओपिनियन। नेक्स्ट सर, कॉस्ट टू इंक्लूड लेबर एंड अदर कॉस्ट ऑफ पर्सनल डायरेक्टली एंगेज इन प्रोवाइडिंग सर्विसेज इंक्लूडिंग सुपरवाइजरी पर्सनल एंड एट्रीब्यूटेबल ओवरहेड्स, आर्टिकल्स को हमने जो स्टाइपेंड देना है मेरी कॉस्ट है, नहीं देता हूं तो नहीं होगी। डिफिकल्टी वुड अराइज इन केस ऑफ सर्विसेज हुज चार्जेबिलिटी डिपेंड्स ऑन सक्सेस ऑफ द सर्विस। नेक्स्ट इस पर आइए सर, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्या है सर इसके अंदर, कि पार्टनरशिप फॉर्म्स के केसेस में 2 इंपॉर्टेंट सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट चल रहे थे, एक है सर शक्ति ट्रेडिंग कंपनी और दूसरा है ALA फॉर्म, शक्ति ट्रेडिंग कंपनी और ALA फॉर्म। द लाइन ऑफ डिफरेंस वॉज क्या चीज, दोनों ही सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट दोनों अलग अलग बात कर रहे हैं। ABC 3 जने पार्टनरशिप फर्म चला रहे हैं, एक ही डेथ हो गई, फर्म डिसॉल्व हो गई। आपने मेरे साथ में सीखा है सर सेक्शन 184, 185, 187, चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन, वहां पर ये बात आती है कि क्या सर पार्टनर की डेथ होने से फर्म डिसॉल्व हो जाती है या नहीं होती है? तो आंसर ऐसा होता है कि सर क्या डीड में अदरवाइज लिखा था या नहीं लिखा था। If the deed has otherwise provided that the death of the partner would not dissolve the firm, firm would continue with the remaining partners, then the firm is continuing. Otherwise, firm has automatically got dissolved moment a partner has died if your deed does not provide otherwise. So let's assume in this particular case of ABC, the deed was silent regarding dealing with the situation of death of a partner, and moment the A died, the firm has got dissolved. But the B and C continued to carry on the business of the firm. अब issue ये आएगा sir. कि जो उनका स्टॉक पड़ा था उस स्टॉक का वैल्यूएशन कैसे करना है, उस स्टॉक का वैल्यूएशन कैसे करना है। तो सुप्रीम कोर्ट अब तक ये कह रही थी कि साहब यदि आपकी फर्म डिसॉल्व हो गई चाहे, लेकिन बिजनेस कंटिन्यू है, तो आप स्टॉक को कॉस्ट पर कैरी कर सकते हैं। इससे होगा क्या सर, मान लीजिए स्टॉक हमने खरीद रखा है 10 लाख का और उसकी वैल्यू बढ़कर के हो गई 14 लाख रुपए,
तो ऐसी परिस्थिति में जब सुप्रीम कोर्ट कह रही थी कि 10 लाख रुपए वर्सेस 14 लाख रुपए आप जाओगे, तो सुप्रीम कोर्ट के इस जजमेंट की वजह से 10 ही लाख वैल्यू रहती थी, आपको 4 लाख पर कोई नोशनल टैक्सेशन नहीं आता। लेकिन अगर सर बिजनेस ही डिसकंटिन्यू हो गया, तो ऐसी परिस्थिति में सुप्रीम कोर्ट दूसरे जजमेंट में बोला कि फिर आपको मार्केट वैल्यू पर एसेट को वैल्यू करना पड़ेगा। और मार्केट वैल्यू पर वैल्यू होने से क्या होगा सर, 10 लाख का स्टॉक यदि उसकी मार्केट वैल्यू 14 हो गई, तो आप यदि खत्म भी हो रहे हैं तो भी आपको 4 लाख की वैल्यू पर टैक्स देना पड़ेगा। अब सर जो ICDS कह रहा है उसने तो स्टैंडर्ड बार बोल दी, क्या बोली साहब, कॉस्ट और नेट रियलाइजेबल वैल्यू विथ एवरेज लेस। तो सर इसकी वजह से अब होगा क्या कि सुप्रीम कोर्ट का वो जो जजमेंट था जो कह रहा था सर कि फर्म जो डिसकंटिन्यू हुई लेकिन बिजनेस कंटिन्यूड है तो आपको कॉस्ट ही लेना है, तो सर वहां कॉस्ट वाला कॉन्सेप्ट करके अब क्या हो जाएगा, कॉस्ट और नेट रियलाइजेबल वैल्यू विच एवरेज लेस। इसका जनरली तो सर फायदा ही होता दिखता है, इसका जनरली फायदा ही होता दिखता है, पर इसका टैक्सेशन सक्सेसर के ऊपर आएगा। ठीक है, मैं ये कहना चाहता था कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट से जो अब लॉ में व्यवस्था आ रही है ICDS की वजह से वो थोड़ी सी चेंज व्यवस्था है, तो हमारे को उसका ध्यान रखना है। मैं आपको एक चीज बस ICDS पॉइंट ऑफ व्यू बोल देता हूं जो आप ध्यान रखिएगा, स्टॉक दैट इज इन्वेंट्री टू बी वैल्यूड एट द कॉस्ट और नेट रियलाइजेबल वैल्यू विच एवर इज लेस। कॉस्ट कैसे डिटरमाइन होगी उसके 4 मेथड है, वो हम फॉलो कर लेंगे। चलिए मैं आगे चलता हूं सर, अब मैं जा रहा हूं कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर। मान लीजिए सर एक बिल्डर है और वो प्रॉपर्टी बना रहा है, उसमें 50 फ्लैट है, 50 फ्लैट में से उसने ऑलरेडी 12 फ्लैट बुक भी कर लिए हैं। ठीक है, वो 12 फ्लैट का उसका कुछ एडवांसेस भी आ गया है। ठीक है, लेकिन जब तक वो पूरी डिलीवरी नहीं दे देगा वो इनकम कैसे रिकॉग्नाइज करे। ठीक है, मान लीजिए उन 12 फ्लैट के उसने सबसे 5-5 लाख रुपए ले लिए 60 लाख रुपए, और अभी नींव की खुदाई नहीं हुई, नींव की खुदाई नहीं हुई, अरे जी प्री लॉन्च में मेरे को 5-5 लाख दे दीजिए, 60 लाख का फ्लैट नॉर्मली बेचूंगा, जो प्री लॉन्च में कराएगा उसे 50 लाख दे दूंगा। तो सर आपके मेरे जैसा बंदा थोड़ा सा कैरेट सिस्टम में फंस गया, बोला यार ठीक है 10 लाख रुपए अपने को बच रहे हैं, लोकेशन अच्छी है, 60 क्या इतनी 70 की हो जाएगी। तो दैट इज हाउ इन्वेस्टर मूव्ड इनटू अ पर्टिकुलर प्रोजेक्ट। तो बिल्डर ने क्या किया था, 25 मार्च को मुहूर्त किया नवरात्र स्थापना के दिन। अभी इस बार नवरात्र ऐसे ही थे ना, 26-27 तारीख से शुरू हुए थे। ठीक है, तो नवरात्र स्थापना के दिन, हमने हिंदू सिस्टम में अपन ऐसे चलते हैं, नवरात्र स्थापना को शुभ वो मानते हैं, वहां से उसने शुरू किया। उसने सर 60 लाख रुपए ले लिए। अब वो 60 लाख रुपए जो लिए सर बिल्डर ने, क्या वो उसकी इनकम हो गई क्या, बोलिए इनकम हो गई या नहीं हुई? अभी नींव नहीं खुदी, नींव खुदने में उसको लग गए 18 महीने। आपके मेरे जैसे बंदे अटक गए, यार नींव नहीं खोद रहे। बोले सर जेसीबी नहीं मिल रही है। बोले क्यों? बोले चालान हो गया जेसीबी। अरे चालान हो गया तो एक ही जेसीबी है क्या, है ना, एक ही जेसीबी है, मतलब कोई आदमी लॉजिक देवे तो समझ में आए। कह रही दुनिया में अकाल पड़ गया जेसीबी का। अरे हमने सेज में फैक्ट्री खुलवा दी जेसीबी की, अभी भी जेसीबी नहीं मिल रही तुम्हें। सो द पॉइंट इज व्हाट सर, दैट वेदर इन सच काइंड ऑफ सिचुएशन, नाउ यू टेक एन एग्जांपल, 31 मार्च 60 लाख पड़े हैं 31 मार्च 2017, फिर 31 मार्च 2018 तक भी सर नींव नहीं खुदी। आपने 31 मार्च 2016-17 को छोड़ना है, नहीं छोड़ना 60 लाख? कितने लोग कह रहे हैं सर छोड़ दो नहीं करेंगे टैक्स, कितने कह रहे हैं नहीं सर टैक्स करना चाहिए। ठीक है, अब एक्रूवल क्या होता है सर, ये एक्रू हो गई क्या? एक्रू तो नहीं हो रही है, एक्रूवल के कॉन्सेप्ट पर तो नहीं बैठ रही। क्या ये कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट्स में कवर्ड होती है क्या? ठीक है, तो सर ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और मैं इसको क्या करता हूं, जो मैंने अनफॉर्चुनेटली अपने प्रेजेंटेशन के अंदर सर कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनेशन नहीं ली, मैं सर कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनेशन पढ़ता हूं और आप उस डेफिनेशन से इस बिल्डर वाले मामले को देखना। ठीक है, आपको केवल सुनना है। ठीक है, दैट इज फॉर द सेक ऑफ योर लर्निंग, कि आप क्या सोचते हैं और मैं सोचता हूं, ऐसा एग्जाम में क्वेश्चन पूछे तो मेरा स्टूडेंट कैसे आंसर देगा। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कंस्ट्रक्शन कॉस्ट? अ कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट इज अ कॉन्ट्रैक्ट स्पेसिफिकली नेगोशिएटेड फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ एन एसेट। आई रीड इट अगेन, आपको पहली लाइन से ही आंसर आ जाए। अ कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट इज अ कॉन्ट्रैक्ट स्पेसिफिकली नेगोशिएटेड फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ एन एसेट or combination of assets that are closely interrelated or interdependent terms of their design, technology and function or their ultimate purpose or use and includes. Heads off to those who create such kind of definition. ठीक है, I don't know how do they do so. Where from they copy paste? ठीक है, मेरे से नहीं बनती। C
See, the point is what? और इसलिए O&M जब भी चला करती थी हमारे को बड़ी बोरिंग लगती थी. हेनरी फ्योल कुछ लिख गए, टेलर जी कुछ लिख गए, हम याद किए जा रहे हैं. ठीक है, तो दैट वॉज द बिगेस्ट बर्डन इन माई लाइफ. चलिए अब सर, अ कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट इज अ कॉन्ट्रैक्ट. आप जरा इसको बोलिए सर, आपने फ्लैट बुक कराया 5 लाख देकर के, आपने कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट किया बिल्डर के साथ. बोलिए, हैव यू एंटर्ड इनटू अ कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट विद द बिल्डर और नॉट? यस ही. कितने लोग बोलते हैं सर? नो. कितने लोग बोलते हैं? वो ठेकेदार है, आपकी बिल्डिंग बना करके दे देगा आपको. ठेकेदार है क्या सर वो? आपको वर्ड हो सकता है मेरे हिंदी में बोलने से अब थोड़ा सा गंदा लग रहा हो, ऐसा कोई ठेकेदार वर्ड गलत नहीं है सर. ठीक है, ए क्लास कॉन्ट्रैक्टर होते हैं जेडीए के. अब मेरा कहना क्या है सर, ही इज नॉट अ कॉन्ट्रैक्टर, ही इज अ बिल्डर. वो आपको फ्लैट बेच रहा है, ठीक है, स्पेसिफिकेशन के साथ बना रहा है. आप उसको स्पेसिफाई करते हो, वो बनाते जाए कि ये बेच रहा हूं आपको. बोलो, फ्लैट आप बुक कराते हो तो आप बताते हो, नहीं नहीं मेरे फ्लैट में कमरा इधर से हटा के इधर कर देना. कर देगा क्या वो? नहीं होगा. समझ गया आप मेरे कहने का मतलब? सर, दिस इज नॉट अ केस कवर्ड इन टू कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट. कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट वो है जहां आपने बोला भैया ये रही मेरी जमीन, आ जा इस पर बिल्डिंग बना. ठीक है, अब वो आकर के बिल्डिंग बना रहा है. ये रही हमारी फैक्ट्री की साइट, आ जा भैया इसके ऊपर फैक्ट्री क्रिएट करके दे हमारे को पूरा. ठीक है, कंस्ट्रक्ट करके दे, ये स्पेसिफिकेशन है हमारे. दैट इज अ कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट एंड देयर इन दिस पर्टिकुलर ICDS 3 वुड बी एप्लीकेबल. क्लियर रही सर ये बात? आप समझ के रखना कि सर बिल्डर वाले कॉन्ट्रैक्ट रियल एस्टेट, मुझे डाउट है कि रियल एस्टेट के जो सेलर्स हैं दे आर कवर्ड इन ICDS 3. ठीक है, नहीं कवर्ड है. ये स्कोप समझना सर बहुत जरूरी है कि हम स्कोप में सही एंटर करें. चलिए मैं आगे चलता हूं सर. इसके बाद में रियल एस्टेट डेवलपर, सबसे पहला पॉइंट ये आ गया सर. AS 7 डज नॉट डील विद द रिकॉग्निशन ऑफ रेवेन्यू बाय रियल एस्टेट डेवलपर एंड देयर इज सेपरेट गाइडेंस नोट ऑन द सेम इश्यूड बाय ICAI. ICDS 3 इज साइलेंट वेदर द सेम इज एप्लीकेबल टू रियल एस्टेट डेवलपर और नॉट. साइलेंट है यानी बोलता नहीं है सर, वो ले रहा है उन्हें नहीं. मैं आपको बोल रहा हूं सर, मेरी ओपिनियन में नहीं आना चाहिए. नेक्स्ट, कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट. कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट इंक्लूड्स इन ICDS 7 डायरेक्ट कॉस्ट, कॉस्ट एलोकेटेड टू द कॉन्ट्रैक्ट, कॉस्ट स्पेसिफिकली चार्ज टू द कस्टमर अंडर द टर्म्स ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट. द स्कोप ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट हैज बीन वाइडन टू इंक्लूड एलोकेटेड बोरोइंग कॉस्ट इन अकॉर्डेंस विद ICDS ऑन बोरोइंग कॉस्ट. तो ये कह रहा है सर, आपकी यदि कोई बोरोइंग कॉस्ट भी लगी है तो बोरोइंग कॉस्ट आपके कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू के अंदर जुड़ जानी चाहिए. रिकॉग्निशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू. AS 7 सेज कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू टू बी रिकॉग्नाइज इफ इट इज पॉसिबल टू रिलायबली एस्टिमेट द आउटकम ऑफ अ कॉन्ट्रैक्ट. ये टेक्निकल लैंग्वेज AS 7 की. ये क्या कहता है? द क्राइटेरिया इफ इट इज पॉसिबल टू रिलायबली मेजर द आउटकम ऑफ अ कॉन्ट्रैक्ट हैज बीन ओमिटेड. और उसकी जगह क्राइटेरिया जो डाला है बोला है कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू टू बी रिकॉग्नाइज व्हेन देयर इज रीजनेबल सर्टेनिटी ऑफ इट्स अल्टीमेट कलेक्शन. इससे मुझे लगता है फायदा होगा SSC को. सर, एक तो होता है एस्टिमेट करना और एक होता है सर्टेनिटी तय करना. अगर आपको सर्टेन है कि हाँ इस कॉन्ट्रैक्ट के पैसे आ जाएंगे तो आप मेजर कर लीजिए और नहीं तो मेजर नहीं करिए. फॉर्चुनेटली दिस इज अ गुड थिंग. आई रीड इट अगेन सर. ICDS 3 द क्राइटेरिया इफ इट इज पॉसिबल टू रिलायबली मेजर द आउटकम ऑफ अ कॉन्ट्रैक्ट हैज बीन ओमिटेड. द कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू टू बी रिकॉग्नाइज व्हेन देयर इज अ रीजनेबल सर्टेनिटी ऑफ इट्स अल्टीमेट कलेक्शन इंपैक्ट द रिकॉग्निशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू मे प्रीपोन अंडर ICDS. इट लेज डाउन द कंडीशन. अब आगे मैंने बोला सर, इट लेज डाउन द कंडीशन टू एस्टिमेट द आउटकम ऑफ कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट इन द केस ऑफ फिक्स प्राइस कॉन्ट्रैक्ट, कॉस्ट प्लस कॉन्ट्रैक्ट. ICDS ये नहीं बोल रहा है. मैं आपको बड़े सरल शब्दों में कहता हूं सर, ICDS से पहले AS में मेरे पास में इनकम रिकॉग्निशन के कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट में दो तरीके होते हैं, परसेंटेज कंप्लीशन मेथड और दूसरा कंप्लीटेड कॉन्ट्रैक्ट मेथड. यही तो होते हैं सर दो. आपका जैसे जैसे परसेंटेज कंप्लीट होता जाए आप वैसे रिकॉग्नाइज कर लो, या आप कहते हो नहीं सर मैं तो पूरा जब हो जाएगा तभी करूंगा. ICDS 3 कंप्लीटेड कॉन्ट्रैक्ट मेथड को फॉलो नहीं करता है. वो कहता है सर परसेंटेज कंप्लीशन मेथड पर ही चलना है. आप जैसे जैसे परसेंटेज ऑफ कंस्ट्रक्शन करते जाओगे आप रेवेन्यू को रिकॉग्नाइज करते जाओ. अब आप समझिए सर, मेरे सामने एक केस आया कि जयपुर में कोई द्रव्यवती नदी बन रही है. नहीं है ही, नदी तो है ही पहले से, उसका नाम पहले अमानिशा नाला था, अब उसको द्रव्यवती नदी बनाएंगे. ठीक है, ऐसे नाम परिवर्तन हो जाते हैं सर समय के साथ, कब हो जाते हैं हमें पता नहीं चलता है. अच्छी बात है, नाम अब सुंदर लगता है. ठीक है, सो नाला वर्ड तो हटना ही चाहिए. ठीक है, अब सर वो नाला वर्ड हट गया एंड आई कीप ऑन ड्रीमिंग के सर किसी दिन वहां नदी बनेगी और हम सब स्विमिंग कर रहे होंगे. ठीक है, सो व्हाट कुड बी बेटर देन दैट. जयपुर के सूखे प्रदेश में लोग तैर रहे हैं और क्या चाहिए आपको, एंड दिस ड्रीम वुड कम ट्रू आई एम श्योर. सो व्हाट हैपेंड सर, कि कंपनी
जो वहां का कॉन्ट्रैक्ट कर रही है उसने किसी कॉन्ट्रैक्टर के साथ में ठेका किया कि भैया इस जमीन की लेवलिंग करनी है, तो वो लेवलर्स वगैरह उसने अपनी जेसीबी वगैरह वहां पर इंस्टॉल करी, ठीक है, और वो 31 मार्च तक उसको 10 करोड़ का वो पर्टिकुलर लेवलिंग का काम मिला था, उसमें से उसने 35% काम कर दिया, लेकिन बिल अभी नहीं रेज किया। आगे क्वेश्चन, 35% काम कर दिया सर, बिल नहीं रेज कर रहा, और आप उस कॉन्ट्रैक्टर की टैक्स ऑडिट कर रहे हो, उसका अदरवाइज टर्नओवर 10 करोड़ का है, और ये वाला कॉन्ट्रैक्ट भी उसने 10 करोड़ का ही लिया है, इसमें से 35% काम कर दिया। अब ऑडिट करते करते आपके दिमाग में आईसीडीएस आ गया, अरे यार क्या करें इसका, तो कह रहे सर छोड़ दो, वो तो यही कहेगा छोड़ दो, आप भी छोड़ दो, क्लाइंट के लिए तो हम सब कुछ छोड़ देते हैं, घर बार, ठीक है, ऐसा तो नहीं होता है सर। सी द पॉइंट इज व्हाट सर, के ये जो पर्टिकुलर आईसीडीएस की वजह से हमारा बड़ा क्लियर स्टैंड है सर, परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड चलेगा, और परसेंटेज कंप्लीशन मेथड चलेगा तो इसका इंपैक्ट क्या आएगा सीए साहब, आपको रेवेन्यू रिकॉग्नाइज करनी पड़ेगी, यानी सर अब तक कोई बिल नहीं रेज करता था तो बच जाता था, अब सर बिल रेज नहीं भी करेगा और ऑडिट हो रही है तो आप क्या आपत्ति दर्ज करा दोगे, भैया परसेंटेज कंप्लीशन मेथड लगाया नहीं, तो इसको तो लगाना चाहिए था, तो आपको ऐसे सारे कॉन्ट्रैक्ट्स का सर वैल्यू निकालना पड़ेगा जो अंडर परफॉर्मेंस है, ठीक है, ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ परफॉर्मेंस है, और सर उनके ऊपर रेवेन्यू रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे। बिलिंग इज नॉट द अल्टीमेट क्राइटेरिया, लेट मी टेल यू सर। हो सकता है उसका कॉन्ट्रैक्ट तो ये कहता हो सर कि 10 करोड़ रुपए होगा, जिस दिन पूरा उस दिन देंगे, कॉन्ट्रैक्टर कह रहा है सर मेरे को जल्दी नहीं है, पैसे खूब है, अभी तो काम करूंगा फिर ले लूंगा इकट्ठे जब चाहिए होंगे, लेकिन सर आपको किस मेथड से जाना पड़ेगा, परसेंटेज कंप्लीशन मेथड। अब एक और क्राइटेरिया आया, जरा आगे देखना सर, A7 कहता है कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू एंड कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट टू बी रिकॉग्नाइज्ड एज रेवेन्यू और एक्सपेंस बाय रेफरेंस टू द परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड इफ द आउटकम ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कैन बी एस्टिमेटेड रिलायबली, एल्स रेवेन्यू शुड बी रिकॉग्नाइज्ड ओनली टू द एक्सटेंट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट इनकर्ड। ICDS 3 कह रहा है सर, ICDS कहता है इट प्रोवाइड्स दैट अर्ली स्टेज ऑफ अ कॉन्ट्रैक्ट शैल नॉट एक्सीड 25% ऑफ द स्टेज ऑफ कंप्लीशन। ये अर्ली स्टेज क्या है, ये कह रहा है सर यदि आपका कॉन्ट्रैक्ट अर्ली स्टेज में, मैंने अभी बोला 35%, मान लीजिए 10% ही काम हुआ है, काम ही 10% हुआ है अभी, तो उसका 10 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट है, लागत उसकी आएगी 8.5 करोड़ की, अभी उसने 10% काम किया यानी 85 लाख रुपए, अब यदि 25% से कम उसने काम किया है, ठीक है, तो लॉ क्या बोलता है ये समझना। ICDS कहता है अगर आपने 25% अर्ली स्टेज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट शेल नॉट एक्सीड 25%, यदि आपका 25% तक का ही लेवल आया है तो आपने जितनी कॉस्ट इनकर करी उसको इनकम मान लो, मानना तो है अभी भी, इससे फायदा होगा नुकसान होगा सर जी को, सर आप समझो ये बंदा जो ठेकेदार है जो लेवलिंग में काम कर रहा है उसने जेसीबी में फ्यूल डलवाया होगा, जेसीबी चलाने के बंदे लगाए होंगे और कोई मशीन्स लगाई होंगी, तो उसकी कॉस्ट तो आ गई और वो कॉस्ट P&L में डेबिट भी हो गई। अब अगर मैं आपको ये सिखा दूं कि यार 25% तक तो रिकॉग्नाइज करने की आवश्यकता नहीं है, तो सर इसका मतलब खर्चा तो इस साल हो गया, इनकम किसी और साल में दिखती रहेगी, सरकार को नुकसान हो गया। सरकार ने क्या बोला साहब, नहीं 25% तक का भी लेवल है तो जितनी कॉस्ट है उतनी तो रेवेन्यू रिकॉग्नाइज करो ही, तो इफेक्ट क्या हो गया सर, ऑफसेट हो गया, भारत सरकार को फायदा होगा। और यदि 25 से ज्यादा है तो अब आप क्या करोगे, रेवेन्यू प्रोपोर्शनेटली रिकॉग्नाइज करोगे, यानी 25% के लिए आपने 8.5 करोड़ में काम किया, लेट्स अज्यूम 30% काम आपने किया, तो 30% 8.5 करोड़ का कितना हुआ, मैं 8 करोड़ मान लेता हूं, 8 करोड़ कॉस्ट थी, तो 30% हो गया सर 240, ठीक है, और आपका टोटल कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू थी सर 10 करोड़, ठीक है, तो आपको 3 करोड़ फिर रिकॉग्नाइज करना चाहिए, और इधर सर आपकी कॉस्ट 240 है तो इसका मतलब 60 लाख की इनकम और बढ़ गई। तो दोनों ही सूरत में सर कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट में ये जो ICDS का फीचर आया है वो SSCs की इनकम का प्रीपोनमेंट लाएगा, ठीक है, ये एक बड़ा इंपैक्ट सर कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट्स के ऊपर आने वाला है, दिस एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट यू शुड टेक केयर अबाउट, क्लियर सर। चलिए मैं इससे आगे चलता हूं सर, मेरे को ICDS 3 में आपके साथ मेन चीज यही करनी थी डिस्कस, अब मैं चलता हूं सर ICDS 4 रेवेन्यू रिकॉग्निशन। रेवेन्यू रिकॉग्निशन सर आप सब लोगों का AS 9 क्लियर है, यहां पर भी कोई विशेष अलग व्यवस्था नहीं है, कोई होगी तो सर हम उस पर अभी बात करते हैं। देखिएगा स्कोप ऑफ ICDS 4, इट डील्स विद द बेसिस फॉर रिकॉग्निशन ऑफ रेवेन्यू अराइजिंग इन द कोर्स ऑफ ऑर्डिनरी एक्टिविटी ऑफ अ पर्सन फ्रॉम द सेल ऑफ गुड्स, रेंडरिंग ऑफ सर्विसेज, द यूज बाय द अदर ऑफ पर्सन्स रिसोर्सेज, यील्डिंग इंटरेस्ट, रॉयल्टीज और डिविडेंड। तो ऐसा ही सर AS 9 भी बोलता है। व्हाट इज द सेल ऑफ गुड्स, दैट हैज आल्सो बीन क्लेरिफाइड, इन अ ट्रांजैक्शन इन्वॉल्विंग सेल ऑफ गुड्स रेवेन्यू शैल बी रिकॉग्नाइज्ड 1
when the seller of goods has transferred to the buyer the property in goods for a price, the significant risk and rewards of the ownership have been transferred to the buyer, and the seller retains no effective control of the goods transferred to a degree usually associated with ownership. Ye bhi sir yes 9 hai. Thus where the transfer of property in goods does not coincide with the transfer of significant risk and reward of ownership, revenue in such a situation shall be recognized at the time of transfer of significant risk and reward of the ownership to the buyer. Further, revenue shall not be recognized when there is absence of reasonable certainty of its ultimate collection. So, sir, बड़ा सिंपल सा मामला है, ये तो हम एस 9 में भी करते हैं. आपने किसी को माल अप्रूवल पर बेचा है और उसका अप्रूवल का टाइम बचा है, अभी 30 दिन के अप्रूवल पर बेचा है और फाइनेंशियल ईयर खत्म होने में अभी केवल 3 दिन एक्सपायर हुआ है. ऐसी सेल्स को सर क्या करोगे, रिकॉग्नाइज करोगे या नहीं करोगे? अप्रूवल पर माल बेचते हैं, उसके बाद में पीरियड पड़ा है सर 30 दिन का, ऐसी सेल्स को सर रिकॉग्नाइज करते हो या नहीं करते हो? करते हैं, कितने लोग बोलते हैं सर नहीं करते, कितने लोग बोलते हैं? ठीक है, अब इसके कॉन्टेक्स्ट से क्या नई कोई व्यवस्था दिख रही है क्या? ये जो एक अंडरलाइन बात है, फर्दर रेवेन्यू शेल नॉट बी रिकॉग्नाइज वेन देर इज एबसेंस ऑफ रीजनेबल सर्टेनिटी ऑफ इट्स अल्टीमेट कलेक्शन. एक तो ये. तीन पॉइंट क्या था? वेन द सेलर ऑफ गुड्स हैज ट्रांसफर्ड टू द बायर प्रॉपर्टी इन गुड्स फॉर अ प्राइस. आपने सर पैसा भी उससे ले लिया, उसको प्रॉपर्टी भी दे दी, ऐसा मान लेता हूं, लेकिन अभी रिटर्न करने के उसकी पावर. ऑल सिग्निफिकेंट रिस्क एंड रिवार्ड ऑफ द ऑनरशिप हैव बीन ट्रांसफर टू द बायर. अगर सर वो इन 3 दिन में कंज्यूम करना चाहे तो अपने माल को कंज्यूम कर ले, सिग्निफिकेंट रिस्क एंड रिवार्ड चले गए. द सेलर रिटेन्स नो इफेक्टिव कंट्रोल ऑफ गुड्स ट्रांसफर टू अ डिग्री यूजली एसोसिएटेड. उसके पास कंट्रोल भी नहीं है, उसका राइट है वो लौटा दे, आप नहीं मांग सकते उससे. क्या सेल हो गई क्या? बोलिए, सेल हो गई क्या? हो गई. अब तो कितने लोग बोल रहे हैं, अभी भी नहीं है, कितने लोग बोलते हैं? समझ गए आप कितना बड़ा क्वेश्चन है सर ये. हम तो कह रहे हैं सर बड़ा सिंपल, हमारे को सिखा दिया कि सब गुड्स जो रिटर्न बेसिस पर बेचे जाते हैं, जिस दिन रिटर्न आने की संभावना खत्म हो जाए उस दिन रेवेन्यू रिकॉग्नाइज कर लेना. ठीक है, और ये तो अभी भी बात कोई क्लियर निकल करके आ नहीं रही. अगर मैं ये तीनों शर्तें एओ आपके साथ आर्ग्यूमेंट करने बैठ जाए और वो ये कहे सर मैंने तो ये देखा कि 27 अप्रैल को क्या माल वापस आया क्या, वो कह रहे सर आया नहीं, तो बोले बस ठीक है. फिर 3 दिन जो आपके इस फाइनेंशियल ईयर के थे 31 मार्च 2017 वाले, उसमें तय हो गया था ना सर, आपने अगर उससे पेमेंट बाद में लिया तो समझ में आता है. आप बात समझे मेरी कहने का मतलब, 30 दिन एक्सपायरी होने के बाद में पेमेंट आ रहा है तो मेरे को समझ में आता है कि यस सर. फिर बात क्वेश्चन में था माल बिकेगा नहीं बिकेगा, तो सही था, लेकिन सर पैसा भी पूरा आ गया, ठीक है, उसने कंज्यूम भी कर लिया, ठीक है, आपका वापस मांगने का अधिकार भी नहीं है, तो सर सेल हो गई ना. ठीक है, तो आई एम ऑफ द ओपिनियन सर दैट इन सच काइंड ऑफ सर्कमस्टांसेस इवन इफ यू हैव सोल्ड द गुड्स ऑन रिटर्न बेसिस स्टिल द टैक्स लायबिलिटी मे अराइज बिकॉज ऑफ ICDS. और सर मैंने लास्ट में लिखा ट्रीटमेंट ऑफ एडवांस रिसीव. कई बार आप लोग क्या करते हैं सर, माल 2 करोड़ का किसी को देना है, उससे 20 लाख रुपए ले लिए, ये 20 लाख रुपए आपकी बुक्स में क्या ICDS की वजह से अब टैक्सेबल हो जाएंगे क्या? क्या बोलते हो? When you receive advance against sales, whether it should be taxable in the year of receipt or not? No, कितने लोग बोलते हैं no? Yes, it should be. कितने लोग बोलते हैं sir? बिल्कुल sir, it should not be taxable, क्योंकि sir sale की तो शर्तें नहीं पूरी हो रही ना, तो उस पर तो कोई question है ही नहीं. That is still not covered in the ambit of ICDS. Hope you are understanding what I am trying. See, I am doing a mix of accountancy and income tax. I am doing a mix of accountancy and income tax. आप accounts में क्या करते हो? I am not an AS expert. ठीक है, एंड देयरफॉर प्रैक्टिकली आई एम नॉट एन ICDS एक्सपर्ट इवन. ठीक है, बट आई विल ट्राई कि मैं अपनी ओर से जो अपनी ओपिनियन रखता हूं वो आपके सामने शेयर कर रहा हूं. क्या ICDS को समझने के लिए यस सर AS का अंडरस्टैंडिंग इन डेप्थ बहुत जरूरी है. उसके साथ साथ अब ICDS क्या वेरिएंट देता है वो आप अगर पकड़ लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि मेरा ये ट्रीटमेंट जो ICDS में हो रहा है वो अकाउंट से अगर वेराइड भी है तो मुझे मानना ही पड़ेगा, मुझे उसको लेके ही चलना है. चलिए मैं आगे चलता हूं सर. अब मैंने लिखा सर AS 9 डज नॉट अप्लाई टू द कंपनीज एंगेज इन इंश्योरेंस बिजनेस. ICDS 9 कोई क्लियरली नहीं बोलता, कोई आपसे क्वेश्चन नहीं पूछने वाला, मत रहिए. रेवेन्यू फ्रॉम सर्विस ट्रांजेक्शन आर रिकॉग्नाइज एज परसेंटेज कंप्लीशन मेथड और बाय द कंप्लीटेड सर्विस कॉन्ट्रैक्ट. ICDS स्पेसिफिकली प्रोवाइड फॉर परसेंटेज कंप्लीशन मेथड फॉर रिकॉग्निशन ऑफ सर्विस ट्रांजेक्शन. होप यू आर वेरी क्लियर सर कि प्रोफेशनल के केसेस में भी परसेंटेज कंप्लीशन मेथड पर अब टैक्सेशन आने वाला है. नेक्स्ट सर मैं अगला ICDS टेंजिबल फिक्स्ड एसेट ICDS 5 कंपोनेंट्स ऑफ एक्चुअल कॉस्ट. ठीक है, AS कौन सा है फिक्स एसेट का 10 और यहां कौन सा चल रहा है हमारे पास में आधा. ठीक है,
ICDS 5, ऐसे मत याद रखना आप, ठीक है। कॉस्ट शैल कंप्राइज ऑफ परचेज प्राइस, इंपोर्ट ड्यूटी, आई विल फोकस ऑन व्हाट इज डिफरेंट हियर, ओके। बाकी आप सब लोगों को जो AS 6 में आता है सर, मैं आपको बोल देता हूं, ICDS और 43 क्लॉज 1, व्हाट इज 43 क्लॉज 1, अभी अभी ताजा ताजा हुआ है बहुत सारे लोगों के लिए, तो सर बोले अब ये पूछेगा हमसे, मरवाएगा, ठीक है सर, है एक्चुअल, हाँ नहीं मेरे को पता, आपको आता है सर, विद ड्यू रिस्पेक्ट टू यू, मैं आपको अंडरमाइन कर ही नहीं सकता, मैं आपको हाई वेटेड ही लेता हूं सर, लो वेटेड लेता ही नहीं हूं, आपको लाइटली मैं लेता ही नहीं हूं सर, ठीक है, आप मेरे को लाइटली लेते हो, मैं आपको लाइटली लेने की भूल नहीं कर सकता। 43 क्लॉज 1 एक्चुअल कॉस्ट है सर, और उसमें दुनिया भर के एक्सप्लेनेशन पड़े, वो सर पूछ तो लो जरा, ठीक है। तो आपको पता है सर, जैसे एक्सप्लेनेशन 1 साइंटिफिक रिसर्च एसेट ब्रॉट इन टू बिजनेस यूज, एक्सप्लेनेशन 2 ठीक है गिफ्ट या इनहेरिटेंस में आई एसेट, एक्सप्लेनेशन 3 सेकेंड हैंड एसेट, ठीक है, एक्सप्लेनेशन 4 सोल्ड एंड रीपर्चेस, एक्सप्लेनेशन 4 ठीक है सोल्ड एंड लीज बैक। कॉस्ट किसके लिए डिसाइड हो रही है, द पर्सन हु हैज लीज्ड इट टू यू, दैट इज द लेसर। एक्सप्लेनेशन 5 खुद की बिल्डिंग थी पुरानी, उसको अब लेकर के आ रहे हो अपने बिजनेस या प्रोफेशन पर्पजेज में। एक्सप्लेनेशन 6 होल्डिंग सब्सिडरी ट्रांसफर। एक्सप्लेनेशन 7 एंड 7A अमालगमेशन एंड डीमर्जर रिलेटेड ट्रांसफर। एक्सप्लेनेशन 8 इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल पुट टू यूज के बाद की आपकी कैपिटलाइज नहीं होगी, 43(1) में नहीं जाएगी, ठीक है। उसके बाद एक्सप्लेनेशन 9 सेनवेट ड्यूटी, अगर आपको क्रेडिट मिलती है तो माइनस करिए। एक्सप्लेनेशन 10 ठीक है सब्सिडी ग्रांट कोई भी आपको एक्चुअल कॉस्ट के संदर्भ में मिला है तो उतना एक्चुअल है तो डायरेक्टली रिलेटेबल है माइनस कर दीजिए, नहीं तो प्रोपोर्शनेटली माइनस करिए। 11 बोलता है सर फॉरेन यूज्ड एसेट को इंडिया में लेकर के आ रहे हो तो नोशनल डेप्रिसिएशन घटेगा, 12 हमने कटवा दिया है। एक्सप्लेनेशन 13 35 एडी के एसेट को अब नॉर्मल बिजनेस में लाते हो तो कैसे एक्चुअल कॉस्ट। 43(1) को सर ICDS ओवरराइड नहीं कर सकता, क्यों, क्योंकि एक्ट विल ऑलवेज प्रिवेल ओवर ICDS। तो मैं 43 क्लॉज 1 सिखाने के बावजूद ये नहीं कहूंगा कि अब ICDS चलेगा उसके ऊपर, ICDS से पहले 43 क्लॉज 1 चलेगा, एक्चुअल कॉस्ट तो होगी। अगला क्वेश्चन सर 43A, फॉरेन एक्सचेंज एसेट, ठीक है कोई एसेट विदेशी मुद्रा में हम लेकर के आए हैं उसकी लायबिलिटी खड़ी है और आप सर उस लायबिलिटी को कब रिकॉग्नाइज करते हो, 43A कहता है एट द टाइम ऑफ पेमेंट, और आज भी 43 अमेंडेड नहीं हुआ ICDS आने के बाद। तो सर इवन इफ ICDS इज ऑलवेज आस्किंग यू टू बुक योर कॉस्ट, स्टिल सर आपका फॉरेन एक्सचेंज टर्म में जो आउटस्टैंडिंग लायबिलिटी खड़ी है जब आप एक्चुअल पेमेंट करोगे तब आपकी कॉस्ट में प्लस या माइनस लेगा, इज इट क्लियर सर, ठीक है। यानी 43(1) और 43A वॉश आउट नहीं होते, वो आज भी उसी स्तर पर डायरेक्टली मेंटेन। आई रीड इट, कॉस्ट शैल कंप्राइज ऑफ परचेज प्राइस, इंपोर्ट ड्यूटीज एंड अदर टैक्सेस एक्सक्लूडिंग दोज सब्सिक्वेंटली रिकवरेबल एंड डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल एक्सपेंडिचर ऑन मेकिंग द एसेट रेडी फॉर इट्स इंटेंडेड यूज, हाउएवर ट्रेड डिस्काउंट एंड रिबेट टू बी रिड्यूस, एडमिनिस्ट्रेशन एंड जनरल ओवरहेड्स आर टू बी एक्सक्लूडेड अनलेस दे रिलेट टू अ स्पेसिफिक टेंजिबल एसेट, एक्सपेंडिचर इनकर्ड ऑन अ स्टार्टअप एंड कमिशनिंग ऑफ द प्रोजेक्ट इंक्लूडिंग एक्सपेंडिचर ऑन टेस्ट रन एंड एक्सपेरिमेंटल प्रोडक्शन टू बी कैपिटलाइज। ये अच्छी बात है सर कि ये सारी पर्टिकुलर चीजें अच्छी है, बुरी है, बुरी भी हो सकती है सर, आपको इनिशियल जो स्टार्टअप के खर्चे हैं या जो आपको, मैं वो नए वाले स्टार्टअप की नहीं बात कर रहा, आपको प्लांट एंड मशीनरी को स्टार्टअप करना उसकी बात है, ये कि स्टार्टअप के जो खर्चे हैं, टेस्ट रन के जो खर्चे हैं, ये भी उसको क्या करवाएगा सर, कैपिटलाइज कराएगा। तो आप चाहते हैं कि मैं इनको एज एन एक्सपेंडिचर क्लेम करूं तो आपको अलाउड नहीं होगा। नेक्स्ट चलते हैं सर, एक्चुअल कॉस्ट डिटर्मिनेशन, सेल्फ कंस्ट्रक्टेड टेंजिबल फिक्स एसेट कॉस्ट इन एडिशन टू नॉर्मल पार्लेंस शैल ऑल्सो इंक्लूड कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन डायरेक्टली रिलेटेड टू सच एसेट, however any internal profit to be eliminated, that we always do even in AS 10, asset acquired for non monetary consideration fair value, ye important hai sir, asset acquired for non monetary consideration, yani maine ek asset di aaj se dusri asset li, to maine jo nayi asset li sir uski value maine jo asset di uski fmv lu ya jo asset mere paas aayi uski fmv lu, theek hai dono ki le lete hain, दोनों की ले सकते हैं ऐसा कितने सीए मानते हैं, आपके सामने लिखा है सर बात क्या है, वैसे लेनी क्या चाहिए, एसेट गिवन अप और एसेट रिसीव, एसेट रिसीव कितने लोग बोलते हैं, एसेट गिवन अप कितने लोग बोलते हैं, विच एवर इज हायर कितने लोग बोलते हैं, विच एवर इज लोअर कितने लोग बोलते हैं, ठीक है। तो सर पॉइंट क्या है, होना तो चाहिए द एसेट विच यू हैव गिवन अप उसकी वैल्यू क्या थी, क्योंकि वो गई और उसके जाने से उसकी जो वैल्यू थी उसकी वैल्यू के बदले ही तो आपको दूसरी एसेट मिली है,
it reads asset acquired for non monetary consideration fair value of tangible fixed asset so acquired shall be the actual cost. ठीक है, तो वैसे तो ये अच्छा है फिक्स कॉस्ट के संदर्भ में, लेकिन आप बेचने वाले के संदर्भ में भी देखें तो वहां पर रिसिपिएंट के हाथ में क्या आ जाएगी. ठीक है, तो सर ये कहना चाहता है और यही आपको फॉलो करना है और ये एग्जाम में आपसे पूछ सकते हैं. हालांकि मैं फिर कहता हूं सर, मेरा मानना है एलिमेंट्री क्वेश्चन आने चाहिए, लेकिन आपसे ये पूछा जा सकता है कि इन एन एक्सचेंज पोजिशन व्हेन यू ट्रांसफर अ फिक्स एसेट एंड यू ऑब्टेन अनदर फिक्स एसेट व्हाट शुड बी द कॉस्ट ऑफ द फिक्स एसेट विच हैज बीन ऑब्टेन्ड बाय यू इन द केस ऑफ ट्रांसफर द वैल्यू ऑफ द एसेट विच हैज बीन गिवन अप और द वैल्यू ऑफ एसेट विच हैज बीन रिसीव्ड इट इज द वैल्यू ऑफ एसेट विच हैज बीन रिसीव्ड इज इरेलेवेंट. होप यू विल टेक केयर अबाउट इट. ये अपवाद है, उल्टा जा रहा है सर. जैसा है आपके सामने मैंने रख दिया. एक्सपेंडिचर दैट इंक्रीजेस द फ्यूचर बेनिफिट फ्रॉम एग्जिस्टिंग एसेट बियॉन्ड इट्स प्रीवियसली असेस्ड स्टैंडर्ड ऑफ परफॉर्मेंस इज एडेड टू द एक्चुअल कॉस्ट दैट वी ऑलवेज डू. ईएस 10 इट अप्लाइज टू ऑल टेंजिबल फिक्स्ड एसेट एज वेल एज गुडविल. ICDS it applies only to tangible fixed assets. So sir, intangible assets are beyond the scope of ICDS 10. Cost of fixed asset comprises its purchase price, non-refundable taxes, and any directly attributable cost of bringing the asset to its working condition for its intended use. And ICDS 5 is on similar ground as the AS 10 is. मैं इसके बाद में सर आगे बढ़ रहा हूँ. Assets acquired against non-monetary consideration पर मैं आपको बोल चुका हूँ. And I read ICDS portion. When a tangible fixed asset is acquired in exchange for other asset, the fair market value of tangible fixed asset so acquired shall be the actual cost. नीचे, when a tangible fixed asset is acquired in exchange for shares, this is important, sir. आप हो सकता है कंपनी के शेयर इशू करके कोई एसेट ले रहे हो. When a tangible fixed asset is acquired in exchange for shares or other securities, fair value of the tangible fixed asset so acquired shall be its actual cost. ठीक है, तो ये बात बड़ी क्लियर है सर. जो एसेट आ रही है उसकी वैल्यू ले लीजिए, वही आपकी एक्चुअल कॉस्ट बनेगी. ठीक है, एसेट एक्वायर्ड फॉर अ कंसोलिडेटेड प्राइस एएस 10 पैरा 15.3 सेज दैट व्हेन सेवरल एसेट्स आर परचेज फॉर कंसोलिडेटेड प्राइस द कंसीडरेशन इज अपोर्शनड ऑन फेयर बेसिस एज डिटरमाइंड बाय द कॉम्पिटेंट वैल्यूअर. ICDS बोलता है व्हेन सेवरल एसेट्स आर परचेज फॉर अ कंसोलिडेटेड प्राइस द कंसीडरेशन शैल बी अपोर्शनड टू द वेरियस एसेट ऑन अ फेयर बेसिस. अब वो फेयर बेसिस तो सर फेयर मार्केट वैल्यूएशन से निकल आएगा, फेयर बेसिस क्या होगा वो लिटिगेशन में आ सकता है. मैं आगे चलता हूं सर. ICDS 6 इफेक्ट ऑफ, पांच हमने कर लिए सर, पांच और करने बाकी, इनमें लास्ट में मैं घास काट दूंगा. ठीक है, चिंता ना करें. ठीक है, आई नो आपका टाइम बड़ा प्रीशियस है और मैं आपको बार बार कह रहा हूं सर, मेरी ओपिनियन यही है कि ICDS पर एलिमेंट्री क्वेश्चन आने चाहिए. जो एक्रूअल का कॉन्सेप्ट है वो मैंने आपके साथ डील किया, रेवेन्यू रिकॉग्निशन पर मैंने आपसे बात करी, इन्वेंट्री इस पर सर मेरे को इंपॉर्टेंट लगता है, एक्सचेंज के केस में आपको एसेट रिसीव की वैल्यू देखनी है. ये कुछ बुलेट पॉइंट्स हैं, ये आप रखते जाइए. हाँ, आई विल डू वन थिंग सर, ये जो ICDS का मेरा पीपीटी है इसको मेरे यूट्यूब वाले लिंक के ऊपर मैं शेयर कर दूंगा सर, इसलिए आप लिखने की जहमत ना उठाएं तो चलेगा, है ना, पर आप पढ़ने की जहमत जरूर उठाना सर, वो भी आपको टाइम नहीं मिलेगा. चलिए मैं आगे चलता हूं सर. द इफेक्ट ऑफ चेंजेस इन फॉरेन एक्सचेंज रेट्स रेवेन्यू. अब ये बड़ा इन्होंने लफड़ा कर रखा है सर, इसके अंदर मॉनेटरी आइटम डाल रखे हैं, रेवेन्यू मॉनेटरी आइटम, रेवेन्यू नॉन मॉनेटरी आइटम. अब सर मॉनेटरी आइटम में किसको ले रहा है, ट्रेड रिसीवेबल को ले रहा है, पेबल को ले रहा है, बैंक बैलेंस को ले रहा है, और सर रेवेन्यू नॉन मॉनेटरी आइटम में ले रहा है इन्वेंट्री को. फर्क क्या है जरा समझना सर. AS 11 कहता है रेवेन्यू मॉनेटरी आइटम को रिपोर्ट करो क्लोजिंग रेट पर और एक्सचेंज डिफरेंस को P&L में रिकॉग्नाइज कर लो और अलाउड अंडर द एक्ट ऑल्सो, वो इनकम टैक्स एक्ट में भी अब तक ऐसा हो रहा है. ICDS कह रहा है कि आप कन्वर्ट करो रिपोर्टिंग करेंसी में बाय अप्लाइंग द क्लोजिंग रेट, यहां तक की तो बात सही है. रिकॉग्नाइज एज इनकम और एक्सपेंस सब्जेक्ट टू प्रोविजन ऑफ रूल 115, ये भी बात वही है जो पहले हो रहा था. सिंपली स्पीकिंग सर, आपका बैंक बैलेंस $1,000 का था, वो 1 जनवरी को पहली बार बना था जब आपने पैसा डाला था, उस दिन डॉलर की रेट थी 68 रुपए, तो आपने अपनी एंट्री पास करी सर कॉन्ट्रा, राइट, कॉन्ट्रा एंट्री पास होगी सर. एक बैंक से निकला, दूसरे बैंक में पैसा गया, एक बैंक से डेबिट हुआ सर आपका 68,000, दूसरे बैंक में क्रेडिट हुआ 68,000. ठीक, ईयर एंड पर आते डॉलर की रेट हो गई 64. ठीक है, तो 64 की रेट हो गई तो आपको 4,000 रुपए का डिफरेंस आ गया. किस आइटम पर हुआ सर, रेवेन्यू मॉनिटरी आइटम पर हुआ या बैलेंस शीट आइटम है ये. ठीक है, ट्रेड रिसीवेबल, पेएबल, बैंक बैलेंस, बड़ा क्लियरली लिख दिया सर. 4,000 का आपको लॉस हो गया, 4,000 का नुकसान हुआ ना सर. ठीक है, आपको 4 रुपए पर डॉलर नुकसान हुआ, 10,000 का मामला था,
यह 1000 का मामला था तो 1000 के ऊपर आपको 4 रुपए का नुकसान हो गया, 4000 का नुकसान हो गया, ये कह रहा है सर रिकॉग्नाइज कर लो पीएनएल में, अच्छी बात है सर, ठीक है। तो आप अपने बैलेंस को जिसमें 68000 दिख रहा है उसको 64 पर लाओगे और 4000 रुपए को पीएनएल पर चार्ज कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। आगे चलते हैं, इन्वेंट्री में क्या करना है ये जरा सुनिएगा। इन्वेंट्री में AS1 तो कहता था विच आर कैरिड इन टर्म्स ऑफ हिस्टोरिकल कॉस्ट डिनोमिनेटेड इन अ फॉरेन करेंसी रिपोर्टेड यूजिंग द एक्सचेंज रेट एट द डेट ऑफ ट्रांजेक्शन, कन्वर्टेड इन टू रिपोर्टिंग करेंसी यूजिंग एक्सचेंज रेट एट द डेट ऑफ ट्रांजेक्शन, ये भी ठीक है सर। तो कोई एक्सचेंज डिफरेंस नहीं आया है, ठीक है, कोई चेंज इन ओपिनियन AS11 में और ICDS में नहीं है, अगले में देखना। ऐसे नॉन मॉनेटरी आइटम इन्वेंट्री जो आप फेयर वैल्यू पर रखते हो विच आर कैरिड एट फेयर वैल्यू और अदर सिमिलर वैल्यूएशन डिनोमिनेटेड इन अ फॉरेन करेंसी रिपोर्टेड यूजिंग द एक्सचेंज रेट दैट एग्जिस्टेड व्हेन द वैल्यूज आर डिटरमाइंड दैट इज द क्लोजिंग रेट, कन्वर्टेड इनटू रिपोर्टिंग करेंसी यूजिंग द एक्सचेंज रेट एट द डेट ऑफ ट्रांजेक्शन। सर AS11 क्या कहता है, अगर आपका कोई स्टॉक फेयर वैल्यू पर वैल्यू आता है तो ऐसी परिस्थिति में आप क्या करोगे, क्लोजिंग रेट पर उसको वैल्यू कर लीजिए। यहां ICDS डिफरेंस कर रहा है, ICDS कह रहा है आप रिपोर्टिंग करेंसी में कन्वर्ट तो करोगे परंतु जो फॉरेन करेंसी कन्वर्जन की रेट होगी वो कौन सी डेट की लोगे, जिस दिन ट्रांजेक्शन हुआ था। इससे क्या होगा, मैं इसको एक एग्जाम्पल से बताता हूं, आपको ये एग्जाम्पल क्लियर हो जाएगा, समझिएगा सर। आपके पास में कॉस्ट थी किसी आइटम की $100, उस समय रेट थी ₹55, तो आपने INR टर्म्स में बुक कर ली ₹5,500, NRV उसकी रह गई 31 मार्च को $50, ठीक, ₹60 क्लोजिंग रेट थी आपकी, तो ₹60 क्लोजिंग रेट बैलेंस शीट पर है, तो बैलेंस शीट में आप उसको कितने पर रिकॉग्नाइज करोगे, 3000। ICDS क्या कर रहा है, आप इसको ट्रांजेक्शन की डेट की फॉरेन एक्सचेंज रेट लगाइए, ट्रांजेक्शन की डेट की फॉरेन एक्सचेंज रेट तो कितनी थी सर, 55, NRV कितनी है सर, 50, तो इसकी वजह से आपकी स्टॉक की वैल्यू क्या हो जाएगी सर, कम हो रही है, कम हो रही है, तो ये फायदा हो गया नुकसान हो गया, इनकम टैक्स में तो फायदा है, उल्टा भी हो सकता था सर कि ये रेट इस दिन 60 की जगह 50 हो जाए, ठीक है, 60 की जगह कितनी हो जाए, 50, तो इसकी वैल्यू कितनी लोगे सर, 2500, बुक्स में कितनी वैल्यू दिखाओगे, 2500, ठीक है, जबकि इनकम टैक्स में वैल्यू कितनी बैठेगी, 2750, अब नुकसान है, ठीक है, नुकसान है, फायदा है, मैं उसमें नहीं जा रहा सर, मैं इस पर जाना चाहता हूं लॉ क्या कह रहा है, ICDS क्या कह रहा है, ICDS कहता है जी इन्वेंट्री आइटम जिनको आप फेयर वैल्यू पर वैल्यू करते हो आप उसकी कन्वर्जन की फॉरेन एक्सचेंज रेट वो लगाओगे जो डेट ऑफ ट्रांजेक्शन, डेट ऑफ ट्रांजेक्शन यानी जब खरीदी थी, तो खरीदी थी उस दिन वैल्यू कितनी थी सर, 55, तो ये सर क्लोजिंग रेट की डेट नहीं ले रहा, क्लोजिंग रेट, ठीक है, क्लोजिंग डेट वाली रेट नहीं ले रहा है, तो इससे सर SSC को हो सकता है फायदा हो नुकसान हो, पर आपके सामने पोजीशन ये है कि ये थोड़ी एब्सर्ड चीज लगती है, मुझे भी अजीब लगी सर समझने में, सीधी सी बात है, आप जब NRV ले रहे हो तो सर NRV आप ले ही वैल्यूएशन डेट पर रहे हो, और NRV जब आप वैल्यूएशन डेट पर डॉलर टर्म्स में ले रहे हो तो फिर आप वहां पर एक्सचेंज रेट वो कैसे ले सकते हो जो डेट ऑफ ट्रांजेक्शन है, लॉजिकली गलत है। अनफॉर्चुनेटली ICDS इज लाइक दैट, वो ये कह रहा है सर आप नॉन मॉनेटरी आइटम को जब कन्वर्ट करोगे तो एक्सचेंज रेट वो उठाओगे जो डेट ऑफ ट्रांजेक्शन पर थी जब वो एक्वायर की गई थी या बनाई गई थी, ठीक है, तो सर ये डिफरेंस आएगा, और इसकी वजह से मेरे एग्जांपल में मैंने आगे और लिखा सर कि यहां पर सर डेफर टैक्स लायबिलिटी अराइज हो जाएगी, यहां पर डेफर टैक्स लायबिलिटी अराइज हो जाएगी, कितने की सर, क्योंकि इधर वैल्यूएशन आ रही थी पीछे 3 की और इसमें वैल्यूएशन हो गई सर 2750, तो आपने 250 पर टैक्स बचा लिया ना सर, ठीक है, ये जो टैक्स बचाया ये सर डेफर टैक्स लायबिलिटी फॉर टाइम बीइंग बनेगा, यस वी कैन रिकॉग्नाइज इट, मेरे को सर इससे ज्यादा इसमें कुछ डील नहीं करना, जो मुख्य बात मुझे समझानी थी फॉरेन एक्सचेंज में वो ये समझानी थी कि ये एक अजीब सी बात है सर जो यहां पर लिखी है, परंतु आप इसको फॉलो करिएगा, ठीक है। मैं इस पर और बोल देता हूं सर, कैपिटल मॉनेटरी आइटम पर भी इन्होंने बोला है सर रिलेटिंग टू इंपोर्टेड एसेट क्या करना है, AS11 तो बोलता था सर कैपिटल मॉनेटरी आइटम पर जो डिफरेंस है आप वो रिकॉग्नाइज कर लीजिए आपके पीएनएल अकाउंट के अंदर और कैपिटलाइजेशन भी कर सकते हैं, ठीक है। ICDS मैं आपको पहले ही बोल चुका हूं सर 43A से भी कलर लेगा, और 43A क्या कहता है सर, फॉरेन एक्सचेंज डिफरेंस तभी रिकॉग्नाइज होगा जब उसका वास्तविक भुगतान कर दिया जाता है, यानी कोई सर नई व्यवस्था यहां पर नहीं है। कैपिटल मॉनेटरी आइटम नॉट रिलेटिंग टू द इंपोर्टेड एसेट, ठीक है, इंपोर्टेड एसेट, अब दोनों में फर्क है सर, पिछले में क्या थी, इंपोर्टेड एसेट थी, और इसमें क्या है सर, इंपोर्टेड एसेट नहीं, एक बड़ा इंपॉर्टेंट डिफरेंस है सर समझना।
43A तब चलता है जब भारत से बाहर से एसेट लाते हैं, और 43A ये सब तब चलता नहीं जब भारत से बाहर से एसेट नहीं लाते, और इसका फायदा उठना है। क्या फायदा उठना है? आई एग्जाम्पलीफाई, 10,000 USD टर्म्स में आपने लोन लिया, ठीक है, 64 रुपए की रेट थी, तो सर आपके पास में कितना हो गया? 6,40,000 हो गया। अब 6,40,000 रुपए की कोई एसेट खरीदी इंडिया में, फंडिंग कराई बाहर से, इसमें से आधी लाइबिलिटी आपकी आउटस्टैंडिंग थी, आपने पहले दिन बुक तो इतनी करनी है। अब क्या हुआ सर, आधी लाइबिलिटी आपकी जो आउटस्टैंडिंग थी उसके समय पर रेट बढ़ गई सर 68 हो गई, 31 मार्च होते होते 4 रुपए बढ़ गए सर, ठीक है। अब ये जो 4 रुपए बढ़ गए, जरा समझना, अगर ये एसेट फॉरेन से आती तो 43A लगता, और तो 43A हमारे को क्या बोलता, एट द टाइम ऑफ पेमेंट ये 5 रुपए या 4 रुपए जो भी आ रहा है वो रिकॉग्नाइज करो, ठीक है। यानी अपने केस में 5,000 × 4 रुपए पर डॉलर, 20,000। ये कब होता सर? जब ये विदेश से एसेट आती। अभी एसेट विदेश से नहीं आ रही, फंडिंग विदेश से आ रही। Have you got the point? This is the difference, sir. कि 43A किसको कवर करता है? जब विदेश से एसेट आती है तो। मैं आपके रेफरेंस के लिए जरा पढ़ता हूं सर, सुनिएगा सेक्शन 43A, सो दैट इट इज क्लियर, बिकॉज व्हाट आई एम टॉकिंग में कंफ्यूज टू द स्टूडेंट्स। सेक्शन 43A की शुरुआती 3-4 लाइन पढ़ूंगा, उससे क्लियर होगा, सुनिएगा सर मेरे साथ में। सेक्शन 43A, इट रीड्स, notwithstanding anything contained in any other provision of this act, where an assessee has acquired any asset in any previous year from a country outside India, jabki sir mere is case ke andar from a country outside India nahi hai, asset to India mein acquire kari, par funding kahan se karai? Bahar karai. Aayi baat samajh mein sir? Ab aapko dono cheeze samajh mein aa jayegi. Pichli slide mein title kya tha sir? Capital monetary item relating to imported asset. अगली स्लाइड में क्या है सर? कैपिटल मॉनेटरी आइटम नॉट रिलेटिंग टू इंपोर्टेड एसेट, और फॉरेन एक्सचेंज लायबिलिटी तो बकाया है। पिछले में मैंने आपको क्या सिखाया? रिक्वायर्स रिकॉग्निशन इन P&L सब्जेक्ट टू प्रोविजंस ऑफ 43A। यानी अगर ये एसेट भी बाहर से आती तो सर आप $5,000 का डिफरेंस कब रिकॉग्नाइज करते? जिस दिन पेमेंट करते 4 रुपए कैपिटलाइज करते, अभी तो नहीं कर पाओगे। अब आइए, यदि इंडिया से आई, रिक्वायर्स रिकॉग्निशन इन P&L सब्जेक्ट टू प्रोविजंस ऑफ 43A। अब 43A तो यहां लग ही नहीं रहा, P&L में आप रिकॉग्नाइज कर सकते हैं। तो सर P&L में रिकॉग्नाइज करने से आपको क्या बेनिफिट हो जाएगा? यहां पर आपको सीधे सीधे खर्चे का डिडक्शन मिल जाएगा, ठीक है, सिंस द एसेट हैज बीन पुट टू यूज, ठीक है, एक्सचेंज डिफरेंस अराइजिंग देयर ऑफ, ठीक है, यू मे डेबिट इट टू योर P&L अकाउंट। इवन आपको P&L में डेबिट करने की परमिशन मिल रही है। ये लगता है कि ICDS से ऐसी इंटरप्रिटेशन निकाली जा सकती है। चलिए सर, मैं एक बार इसके बाद सीधे इस स्लाइड पर जा रहा हूं। फॉरेक्स डेरिवेटिव फॉरवर्ड एक्सचेंज कॉन्ट्रैक्ट, AS 11 बोलता है मार्क टू मार्केट करना है आपको एट ईच बैलेंस शीट, एंड द गेन और लॉस बी रिकॉग्नाइज्ड इन द P&L, नो अमोर्टाइजेशन ऑफ प्रीमियम और डिस्काउंट। जबकि ICDS कह रहा है प्रीमियम या डिस्काउंट या एक्सचेंज डिफरेंस जो कॉन्ट्रैक्ट का है उसको रिकॉग्नाइज कर लीजिए सेटलमेंट के समय। तो नेचुरली सर वो सेटलमेंट के समय तो क्या होगा, जिस दिन वो खाता क्लोज होगा हमारा, जो फॉरवर्ड का ट्रांजेक्शन कर रखा है उस दिन ही आपको रिकॉग्नाइज करने देगा, बीच में आपको करने नहीं दे रहा। यानी मान लीजिए मैंने डॉलर का एक फॉरवर्ड ट्रांजेक्शन कर रखा है दैट आई विल बाय डॉलर एट 64.50 पैसा, और अनफॉर्चुनेटली डॉलर और नीचे आकर के 62 रुपए आ गया, ठीक है, तो फॉरवर्ड का सौदा तो मेरा खड़ा है सर, और मैंने कैंसिल किया नहीं, और मेरे को 2.5 रुपए का नुकसान दिख रहा है सर, 62 आ गया, मैंने 64.50 पे फॉरवर्ड में बुक कर रखा है परचेज का, क्योंकि मुझे लग रहा था उल्टा हो जाएगा कि 64 आ गया, अब मिनिमम आ गया, अब यहां से बढ़ेगा, तो मैंने 64.50 पे बुक कर लिया सौदा, डॉलर 62 आ गया 31 मार्च को, तो सर मेरे को 2.5 रुपए का नुकसान और लग गया। ये 2.5 रुपए का नुकसान मैं अपनी बुक्स में रिकॉग्नाइज करना चाह रहा हूं, वुड लॉ परमिट मी, ICDS परमिट मी टू डू सो? मुश्किल है, नहीं मिलेगा सर, क्योंकि क्या कह रहा है, प्रीमियम डिस्काउंट और एक्सचेंज डिफरेंस ऑन कॉन्ट्रैक्ट बी रिकॉग्नाइज एट द टाइम ऑफ सेटलमेंट, और सेटलमेंट के समय करना है सर, जैसा है वो आपके सामने लिखा है। इससे मेरी इस बात को बल मिलता है, प्रीपोनमेंट ऑफ इनकम होता है और पोस्टपोनमेंट ऑफ लॉसेज हो रहा है, प्रीपोनमेंट ऑफ इनकम है और पोस्टपोनमेंट ऑफ लॉसेज है, जनरली ऐसा ट्रेंड दिखता है। चलिए मैं आगे जा रहा हूं सर, गवर्नमेंट ग्रांट सर अलग अलग तरीके से मैंने कोशिश किया इनको मेंशन करने का, एंड यू अंडरस्टैंड सर गवर्नमेंट ग्रांट के अलग अलग शेप्स क्या हो सकते हैं। रिकॉग्निशन ऑफ ग्रांट ICDS से पहले सर AS 12 कहता है रिकॉग्निशन ऑफ ग्रांट ऑन रीजनेबल एश्योरेंस ऑफ कंप्लायंस ऑफ अटैच कंडीशन एंड रीजनेबल सर्टेनिटी ऑफ अल्टीमेट कनेक्शन,
मेयर रिसीट इज नॉट सफिशियंट। आईसीडीएस देखिएगा क्या कंपेयर कर रहा है। आईसीडीएस कहता है आप गवर्नमेंट ग्रांट को रिकॉग्नाइज करोगे ऑन रीजनेबल एश्योरेंस ऑफ कंप्लायंस ऑफ अटैच कंडीशन एंड रीजनेबल सर्टेनिटी ऑफ अल्टीमेट कलेक्शन। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने सर एम्प्लॉयमेंट देना था और एम्प्लॉयमेंट देने से आपको ग्रांट मिलनी थी। अभी आपने एम्प्लॉयमेंट 80 जनों को दिया है, आपको एम्प्लॉयमेंट देना था 100 जनों का। यू आर वेरी श्योर कि आप गिवन 6 मंथ के पीरियड में 80 जनों की जगह 110 जनों को ही बल्कि एम्प्लॉयमेंट दे देंगे, तो इन 80 जनों का भी जो रिइंबर्समेंट आपको मिलना है वो मिल जाएगा। तो आप हो सकता है उस पर्टिकुलर 80%, आई एम जस्ट एज्यूमिंग कि गवर्नमेंट ग्रांट ऐसी आनी है जो ये कहती है सब 100 से ज्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट करिए, हमसे पर पर्सन 5000 रुपए ले लीजिए, ठीक है। तो अब सर आपको ये जो गवर्नमेंट ग्रांट आएगी वो कब आएगी, जब आप 100 से ज्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट देंगे। अभी आपने 80 लोगों को दिया है, पर आपको पीरियड दिया है उन्होंने कि फ्रॉम द डेट ऑफ कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस 1 साल में दे दीजिएगा। अब आपने अभी तक केवल 3 महीने गए, 3 महीने में 80 लोगों को एम्प्लॉयमेंट किया, बाकी लोगों को और देना अभी आपने एम्प्लॉयमेंट, बट यू आर श्योर यू विल प्रोवाइड देम। अभी इन 80 लोगों को जो दिया है सर, इनका गवर्नमेंट ग्रांट आपको मिलेगा तो जरूर जब आप 100 से एक्सीड करोगे, पर अभी श्योर नहीं है। तो वुड इट बी रिक्वायर्ड टू बी रिकॉग्नाइज इन योर आईसीडीएस कंप्यूटेशन ऑन द रीजनेबल एश्योरेंस ऑफ कंप्लायंस ऑफ अटैच कंडीशन एंड रीजनेबल सर्टेनिटी ऑफ अल्टीमेट कलेक्शन। इन माई ओपिनियन सर, अनलेस यू हैव एक्चुअली एम्प्लॉयड मोर देन 100, यू शुड नॉट रिकॉग्नाइज एंड यू वुड नॉट लाइक टू रिकॉग्नाइज। आगे बोलता है, रिकॉग्निशन कैन नॉट बी पोस्टपोन्डेड बियॉन्ड द डेट ऑफ एक्चुअल रिसीट। लेकिन इससे एक नुकसान होगा सर, आप रिकॉग्निशन को एक्चुअल रिसीट के बियॉन्ड पोस्टपोन नहीं कर सकते। इससे नुकसान क्या होगा सर, आपको मान लो सरकार ने एडवांस में ही दे दिया पैसा, कंडीशन आप सब्सिक्वेंटली सेटिस्फाई करोगे, तो इससे क्या हो जाएगा सीए साहब, ठीक है, क्योंकि आप रिसीव तो कर चुके हो तो पोस्टपोन कैसे करोगे। इसका मतलब आईसीडीएस कहता है सर आपको गवर्नमेंट ग्रांट जैसे ही मिल गई, चाहे उसकी अटैच कंडीशन अभी फुलफिल नहीं हुई, हम तो इनकम टैक्स मांग ले, प्रीपोनमेंट ऑफ इनकम हो गया। क्लियर हुई सर ये बात, ठीक है। मैं आपको इन चीजों की पुष्टि करा सकता हूं, आप आईसीडीएस पढ़िए तो आपको होगा, लेकिन मैं आपको बेसिक आइडिया देता जा रहा हूं कि सर ऐसे आईसीडीएस चल रहा है। वो कह रहा है सर ये बड़ा स्ट्रिक्ट टर्म आ गई इसमें, जबकि एएस 11 में देखिए, सॉरी एएस 12 क्या बोलता है, मेयर रिसीट इज नॉट सफिशियंट, जबकि आईसीडीएस क्या कह रहा है, रिकॉग्निशन कैन नॉट बी पोस्टपोन्डेड बियॉन्ड द डेट ऑफ रिसीट। तो आपको यदि एडवांस में ही ग्रांट आ गई, अभी आपने कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करी, इनकम टैक्स वाले क्या करेंगे सर, उसके ऊपर टैक्स लायबिलिटी खींच देंगे। क्लियर रहेगी ये बात, चलिए आगे चलता हूं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर था, मैं इसका इंपैक्ट भी पढ़ लेता हूं जो मैंने लिखा है। इफ द ग्रांट इज रिकॉग्नाइज्ड ऑन रिसीट बेसिस इट वुड क्रिएट डीटीए डीटीएल एंड मैट मिसमैच ऑल्सो। फर्दर एन इशू में अराइज वेदर ग्रांट रिसीव्ड इन अर्लियर ईयर बट नॉट रिकॉग्नाइज्ड पेंडिंग फुलफिलमेंट ऑफ कंडीशन विल रिक्वायर रिकॉग्निशन ऑन रिसीट बेसिस एज पर आईसीडीएस इन द ईयर ऑफ ट्रांजिशन। ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है सर, आपके हो सकता है पिछले साल की बुक्स में यानी फाइनेंशियल ईयर 16-17 से पहले आप कोई ग्रांट रिसीव करके बैठे थे और आपने रिकॉग्नाइज नहीं करी। क्यों नहीं रिकॉग्नाइज करी, क्योंकि कंडीशन नहीं फुलफिल करी। इस साल भी कंडीशन नहीं फुलफिल करी, पर वो रिकॉग्नाइज करनी है या नहीं करनी है, आईसीडीएस से ही आ जाएगा। और आईसीडीएस क्या कह रहा है, रिकॉग्निशन कैन नॉट बी पोस्टपोन्डेड बियॉन्ड द डेट ऑफ एक्चुअल रिसीट। तो सर वो पिछले वाले का क्या होगा जो ऑलरेडी रिसीव करके बैठे हो पर पिछले साल तो नहीं डाला इनकम में, क्या उसको इस साल खींच करके ले आए क्या, ठीक है। क्लियर नहीं है मामला, क्लियर नहीं है। अगर ये वो चाहे तो मेरे को लगता है सर, क्योंकि वो तो आईसीडीएस फॉलो करेगा और आईसीडीएस फॉलो करते हुए क्या बोलेगा जी, रेवेन्यू को आप पोस्टपोन कर ही नहीं सकते बियॉन्ड यू हैव रिसीव, ठीक है। तो आप रिसीव तो कर चुके, कोई बात नहीं, आपने पिछले साल नहीं दिया, मैं इस साल टैक्स कर लेता हूं, ये विवाद जन्म लेने वाला है। चलिए आगे चलता हूं सर, मैंने इसके बाद में सॉरी, ग्रांट्स अदर देन दोस कवर्ड बाय स्पेसिफिक प्रोविजन रेवेन्यू ग्रांट टू बी क्रेडिटेड एज इनकम रिड्यूस फ्रॉम रिलेटेड एक्सपेंस, दिस इज एज पर एएस 12, सेम एज एएस 12, बट नो क्लेरिफिकेशन दैट इट इज रेस्ट्रिक्टेड ओनली टू रेवेन्यू ग्रांट। आगे सर मैं आपको एक बात और ध्यान दिला देता हूं, सेक्शन 2 क्लॉज 24 सब क्लॉज 18, ये नया इंसर्ट हुआ था फाइनेंस एक्ट 2016 से, और इससे व्यवस्था हमारी क्लियरली आ गई, इन्होंने बना दी, बोला साहब कोई भी तरीके की ग्रांट सब्सिडी क्लेम रीइंबर्समेंट वेवर बेनिफिट किसी भी नाम से आप जानिए विच इज इन कैश और इन काइंड अनलेस इट इज ऑफ द नेचर ऑफ 43 क्लॉज 1 एक्सप्लेनेशन 10 जहां वो एक्चुअल कॉस्ट में से घटता है, उसको छोड़ दीजिए, बाकी सब परिस्थिति में सर टैक्सेशन आ जाएगा, बाकी सब परिस्थिति में इनकम बन जाएगी। तो सर इनकम तो वहां से बना दिया और अब आपको बोल दिया कि रिसीट बेसिस पर लेना है, लेकिन सर एक बात और है, आपको रिसीव नहीं हुआ है,
ग्रांट, लेकिन आपने कंडीशन सेटिस्फाई कर रखी है कि आपको तब भी ग्रांट को रिकॉग्नाइज करना है या नहीं करना है? बोलिए, करना है कितने लोग बोलते हैं, नहीं करना चाहिए कितने लोग बोलते हैं, क्यों करना है सर? क्योंकि अप्रूवल तो चल ही रहा है ना, ठीक है? यानी ये तो नहीं है कि सर जब मिलेगा तभी देखेंगे, ये इन्होंने बोला कि आप रिकॉग्निशन पोस्टपोन नहीं कर सकते रिसीट के बियॉन्ड। यानी रिसीट हो गई फिर तो आप कितने ही लॉजिक देते रहो, फिर तो टैक्स देना है, लेकिन रिसीट नहीं हुई पर रीजनेबल सर्टेनिटी है कि ग्रांट आ जाएगी तो भी सर उस परिस्थिति में रेवेन्यू रिकॉग्निशन तो करना पड़ेगा। होप इट इज क्लियर टू यू। आगे चलता हूं सर। रिलेटेबल टू द डेप्रिशिएबल फिक्स्ड एसेट, उस पर मेरे को बोलना नहीं सर, एक्सप्लेनेशन 10-43 क्लॉज 1 ICDS में चलता है। रिलेटेबल टू नॉन डेप्रिशिएबल फिक्स्ड एसेट, इसके लिए मैं केवल ICDS पोर्शन पढ़ रहा हूं। टू बी ट्रीटेड एज इनकम ऑन एन अपफ्रंट बेसिस इफ देयर आर नो कंडीशंस अटैच टू द ग्रांट एंड ओवर द पीरियड ओवर विद द कॉस्ट ऑफ मीटिंग कंडीशन इज इनकर्ड। ये डिपेंड करता है सर कि आपका जो फिक्स एसेट डेप्रिशिएबल नहीं है उनके संदर्भ में यदि आपको ग्रांट मिली है तो वो ग्रांट इनकम कैसे रिकॉग्नाइज की जाएगी। बोला जी यदि कंडीशनल नहीं है तो ईयर वन में ही जब मिल गया तभी इनकम मान लीजिए, और यदि कंडीशनल है कि इतने साल तक ये एसेट रखनी है या फैक्ट्री चलानी है तो ईयर वाइज आप उसको प्रोपोर्शनेटली बुक करते जाइए। चलिए सर मैं आगे चल रहा हूं, बीच में एक स्लाइड खा गया, बोला था घास काटूंगा। अब सर रिलेटिंग टू सिक्योरिटी, दैट इज नॉट टू मच रिलेवेंट, इसलिए सिक्योरिटीज में सर AS 13 का ICDS 8 से कोई कंपेरिजन नहीं है वैसे मैं कह देता हूं। क्यों? क्योंकि AS 13 तो इन्वेस्टमेंट पे चलता है, ठीक है, और ICDS चल रहा है सिक्योरिटीज हेल्ड एज स्टॉक इन ट्रेड, तो दोनों के एरिया ही अलग अलग हो गए। ये सिक्योरिटीज हेल्ड एज स्टॉक इन ट्रेड पर चल रहा है और वो इन्वेस्टमेंट पर चल रहा है। आगे देखिएगा सर, कैरिंग अमाउंट, करंट इन्वेस्टमेंट आर वैल्यूड एट लोअर ऑफ कॉस्ट और फेयर मार्केट वैल्यू, दैट इज AS 13। और ये क्या कहेगा सर, ICDS 2 के तरीके से ICDS 8 कहता है सिक्योरिटीज हेल्ड एज स्टॉक इन ट्रेड शेल बी वैल्यूड एट द एक्चुअल कॉस्ट और नेट रियलाइजेबल वैल्यू विच एवरेज लेस। नेट रियलाइजेबल वैल्यू का फंडा सर आपको आता है, मेरे को उस पर बोलने की आवश्यकता नहीं है। आगे कहता है सर, वेयर द एक्चुअल कॉस्ट कैन नॉट बी असर्टेन बाय रेफरेंस टू स्पेसिफिक आइडेंटिफिकेशन द कॉस्ट शेल बी डिटरमाइंड ऑन द बेसिस ऑफ FIFO। एग्रीड। इंडिविजुअल स्क्रिप्ट वाइज वैल्यूएशन, अब ये अगली बात समझना जो प्रैक्टिकली पूछ सकते हैं। इंडिविजुअली स्क्रिप्ट वाइज वैल्यूएशन करते हैं सर हम AS 13 में, जबकि ICDS कहता है स्क्रिप्ट वाइज मत करो, आप कैटेगरी वाइज करो। अब कैटेगरी वाइज का एक एग्जांपल समझना सर, ये समझ में आ जाएगा आपको देखते। क्या हुआ सर, आपके पास में 1, 2, 3, 4, 5 शेयर्स हैं, ये कैटेगरी होगी शेयर्स की, इनकी लागत है, इनकी NRV है। अगर मैं आपको बोलता हूं कॉस्ट और NRV विच एवर इज लेस लो, तो आप कंपैरिजन करोगे, अच्छा 140 ले लो, 140 ले लो, 150 ले लो, 250 ले लो या 100 ले लो, तो आपकी वैल्यू कितनी बनी, 680 बन गई। जबकि ये क्या कह रहा है ICDS, कैटेगरी वाइज चलो। अब कैटेगरी वाइज चलने से क्या हो जाएगा सर, आपको ये पूरी कैटेगरी की कॉस्ट, पूरी कैटेगरी की NRV, ठीक है, तो विच एवरेज लेस क्या बेटा सर, 1080। अच्छा जी को फायदा हो गया, नुकसान हो गया, नुकसान हो गया सर, इनकम प्रीपॉन्ड हो गई, ठीक है। यानी इन्होंने क्या किया, जो आपसी प्रॉफिट लॉस थे वो सेट ऑफ कर दिए, आपसी प्रॉफिट लॉस सेट ऑफ करके बोला जी अब जो नेट बच रहा है ना वो हमारे से ले लो, आप अगर नुकसान है तो और ले लो। अब इससे फर्क क्या होगा सर, फिर DTA DTL पैदा हो जाएगा, ठीक है, क्यों, क्योंकि बुक्स में तो कैरिंग अमाउंट अलग जाएगी और इधर आपकी वैल्यू अलग जाएगी सर स्टॉक इन ट्रेड की, ठीक है, तो ये डिफरेंस तो आने वाला है। क्लियर रही सर, आपको जो मुख्य बात ध्यान रखनी है वो क्या ध्यान रखनी है, बोला एक वी विल वैल्यू एट द कॉस्ट और NRV विच एवर इज लेस, नंबर दो कैटेगरी वाइज वैल्यूएशन करते हैं, सिक्योरिटी वाइज वैल्यूएशन नहीं करेंगे। इसकी जगह मैं डिवेंचर्स लिखता, उनकी अलग कैटेगरी बनती, बॉन्ड्स की अलग कैटेगरी बनती डिवेंचर्स के, या कोई और एसेट्स आती तो उनकी अलग कैटेगरी, ये आपको बात यहां पर ध्यान रखनी है। तो ये मैंने एग्जाम्पल से हाईलाइट कर दिया सर आपके सामने, होप यू विल टेक केयर अबाउट दिस। अब सर एक AS 13 और ICDS में प्री एक्विजिशन इंटरेस्ट की बात कर लेते हैं। AS 13 एंड ICDS ऑन सिक्योरिटी बोथ रिक्वायर प्री एक्विजिशन इंटरेस्ट टू बी डिडक्टेड फ्रॉम द एक्चुअल कॉस्ट। प्री एक्विजिशन इंटरेस्ट क्या है सर, आपने कोई डिवेंचर खरीदा उसका 2 महीने का पीरियड ऑलरेडी निकल चुका है, ठीक है, अभी 4 महीने बाद आपको ब्याज मिलेगा, तो आप कम इंटरेस्ट उसको खरीद लाए, अब कम इंटरेस्ट खरीद लाए तो वो इंटरेस्ट आएगा, तो वो इंटरेस्ट जब आएगा सर वो किधर से घट जाएगा, आपका कॉस्ट में से कम हो जाएगा। तो दिस इज व्हाट आई एम राइटिंग, AS 13 एंड ICDS ऑन सिक्योरिटी बोथ रिक्वायर प्री एक्विजिशन इंटरेस्ट टू बी डिडक्टेड फ्रॉम एक्चुअल कॉस्ट। फर्दर सुप्रीम कोर्ट इन विजया बैंक केस हैज रूल्ड प्री एक्विजिशन इंटरेस्ट पेड इज पार्ट ऑफ परचेज ऑफ कॉस्ट ऑफ सिक्योरिटी, बट एज पर द केस ऑफ अमेरिकन एक्सप्रेस इंटरनेशनल बैंकिंग कॉर्पोरेशन इफ इनकम फ्रॉम सिक्योरिटीज इज टैक्स अंडर द हेड PGBP डिपार्टमेंट ऑट टू हैव टैक्स द इंटरेस्ट रिसीव फ्रॉम ब्रोकन पीरियड
and allow the deduction of interest paid for the broken period. Also, the above case is followed as the prevalent practice. मैं इसको एक example से समझाता हूँ, आप समझिएगा. Interest rate कितनी है सर? 12% की. Interest payable है half yearly 31 दिसंबर को और 30 जून को. Cost of interest bearing security क्या है सर? 1010 थी. 1000 रुपए तो उसकी face value थी और 10 रुपए का उसका pre-acquisition का interest था, 10 रुपए का. अब आपके cost of security as on 31 मार्च ICDS और 13 क्या लेता है? Pre-acquisition का interest जो है वो आपकी actual cost है, right? ये हो गया. ठीक है, prevalent practice क्या है? हम क्या कर लेते हैं सर, 1000 को तो अलग recognize कर लेते हैं, ऐसा book accounts में लोग करते हैं. 1000 को तो cost book कर लेते हैं, 10 को interest का expense मार लेते हैं. जिस दिन 60 आएगा 6 महीने का, उस दिन वो 10 set off हो गया एक तरीके से ऐसे. ठीक है, ये accounts में ऐसे हो जाता है. अब ICDS क्या करवा रहा है? वो कह रहा है सर 1010 को लागत में लेकर के चलो, एडजस्टमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में आपका 10 उड़ा दिया उन्होंने. बुक्स वाले सिस्टम पर चलते तो आप 10 क्लेम कर लेते ना. ठीक है भाई, वो एक ईयर में आ गया आपका 10 और इनकम अगले साल में आई जून में, तो आपका 10 एक साल में क्लेम हो जाता तो उस साल इनकम टैक्स कम हो जाता. इन्होंने क्या बोला? नहीं नहीं यार, वो एक्चुअल कॉस्ट में ही रहने दो. तो एक्चुअल कॉस्ट में रहने दो, फिर एडजस्टमेंट टू द P&L फॉर फाइनेंशियल ईयर आप मेल कर दो. ये जो मैं लिख रहा हूं ना सर, प्रिवेलेंट प्रैक्टिस, इवन इफ दिस इज अगेंस्ट CS 13, ड्यू टू जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट इनकम टैक्स में ये बात चल रही थी. ड्यू टू जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट इनकम टैक्स में अभी भी बात क्या चल रही थी? 1000 ले लो, 10 का खर्चा अलग ले लो, क्योंकि वो तो ऑफसेट हो जाएगा किसी फ्यूचर इनकम से. लेकिन अब ICDS आने के बाद क्या हो गया सर? वो एक्चुअल कॉस्ट में जुड़ गया है 1010. एक्चुअल कॉस्ट में जुड़ने से क्या हुआ सर? आपका क्लेम गया. ठीक है, बल्कि हुआ क्या सर, ये 1010 जो आपने दिया ये आपका क्लोजिंग स्टॉक बन जाएगा. समझ ना मेरे कहने का मतलब सर, मैं क्या कह रहा हूं, मैं क्या बोल रहा हूं, ICDS 8 कब लग रहा है? जब सिक्योरिटीज हेल्ड एज स्टॉक इन ट्रेड. अब आपकी यदि ये सिक्योरिटी सर हेल्ड एज स्टॉक इन ट्रेड है, यदि 1000 वैल्यू होती तो ऐसी परिस्थिति में आपका क्लोजिंग स्टॉक कितना होता? 1000. और 1010 होने से आपका क्लोजिंग स्टॉक कितना बढ़ गया सर? 1010, तो आपकी इनकम बढ़ गई. इस प्रपोजिशन में आप 10 को डेबिट और कर लेते, इस प्रपोजिशन में 10 मिल नहीं रहा, तो दोहरा नुकसान हो गया सर, 20 रुपए का डिफरेंस है. 20 रुपए का डिफरेंस है इफ यू आर गेटिंग मी. 10 रुपए हम पहले P&L में ले लेते थे, इनकम टैक्स के पर्पजेस से मिल भी जाता था, AS की कंप्लायंस थी नहीं थी, AS को कौन पूछ रहा है इनकम टैक्स लॉ में. ठीक है, लेकिन सर इसके आने के बाद क्या हो गया? अब आपके पास में वेरिएशन करने की संभावना खत्म. ये 1010 हो गया तो ये सर क्या हुआ? नील. अब इससे क्या होगा? एडजस्टमेंट टू द P&L फॉर 16-17 50 को क्रेडिट कर दोगे इनकम. यानी अल्टीमेटली इस साल जो खेल होना था सर, जो हम कर सकते थे पहले, वो अब रूल आउट कर दिया गया. होप इट इज क्लियर सर. बस ये चीज आपको ध्यान रखनी है, ये इसका मूल तत्व है, जहां पर ये ICDS आपको थोड़ा सा हेल्थ को बिगाड़ सकता है. मैं चल रहा हूं सर अब 9th पर, बोरोइंग कॉस्ट. मेरे को कुछ कहना नहीं सर, बोरोइंग कॉस्ट AS 16 जैसा होता है. ठीक है, बोरोइंग कॉस्ट क्या होता है? जो बोरोइंग का कॉस्ट होता है वो बोरोइंग कॉस्ट होता है. जरा पढ़ते हैं सर. बोरोइंग कॉस्ट आर इंटरेस्ट एंड अदर कॉस्ट इनकर्ड बाय अ पर्सन इन कनेक्शन विद बोरोइंग ऑफ फंड्स एंड इंक्लूड्स कमिटमेंट चार्जेस ऑन बोरोइंग. यू ऑल अंडरस्टैंड सर, कमिटमेंट चार्जेस. बैंक से आपने 5 करोड़ का लोन उठाने की बात करी, केवल 3 करोड़ उठाया, 2 करोड़ उठाया नहीं, उन्होंने कमिटमेंट चार्जेस लगा दिए, दैट इज योर बोरोइंग कॉस्ट. नेक्स्ट, अमोर्टाइज अमाउंट ऑफ डिस्काउंट्स और प्रीमियम रिलेटिंग टू द बोरोइंग. आपने प्रीमियम पर कोई पर्टिकुलर, सॉरी डिस्काउंट पर डिबेंचर इशू किया, तो वो डिस्काउंट आप जो एब्जॉर्ब करोगे दैट विल बी फॉर्मिंग पार्ट ऑफ द बोरोइंग कॉस्ट. अमोर्टाइज अमाउंट ऑफ एंसिलरी कॉस्ट इनकर्ड इन कनेक्शन विद द अरेंजमेंट ऑफ बोरोइंग. कोई एंसिलरी कॉस्ट, कोई फीस वगैरह दी थी प्रोजेक्ट फाइनेंस की, दैट इज बोरोइंग कॉस्ट. फाइनेंस चार्जेस इन रिस्पेक्ट ऑफ एसेट्स एक्वायर्ड अंडर फाइनेंशियल लीज और अंडर अदर सिमिलर अरेंजमेंट. AS 16 मेथड ऑफ कैपिटलाइजेशन स्पेसिफिक बोरोइंग. फर्क देखना क्या आ रहा है. स्पेसिफिक बोरोइंग, एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट इनकर्ड ऑन द बोरोइंग ड्यूरिंग द पीरियड लेस एनी इनकम फ्रॉम टेम्पररी इन्वेस्टमेंट फ्रॉम दोज बोरोइंग. लेट मी क्लेरिफाई, और ये बात अभी अभी हमने रिसेंटली PGPP में करी और मैं करता हूं. आपने सर 1 करोड़ की बोरोइंग करी प्लांट एंड मशीनरी में, अभी 60 लाख ही दिए, 40 लाख रुपए बैंक में रख लिए. ठीक है, ये 40 लाख रुपए का इंटरेस्ट आ गया, ये 40 लाख रुपए का इंटरेस्ट. सुप्रीम कोर्ट बोली ट्यूटीकोरन अलकाली केस लॉ में, भैया ये तो इनकम है, इनकम है तो असस्सी मारा जाएगा. ठीक है, क्योंकि ये 40 लाख रुपए इधर, ठीक है ना, आपके 1 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट में, मान लो फाइनली 1 करोड़ में आपने 40 लाख रुपए पर 3 लाख का ब्याज कमा लिया मीन वाइल पीरियड में, तो आप कैपिटलाइजेशन कितने पर करते हैं सर इसका? 97 पे अकाउंट्स में.
अकाउंट्स में, ठीक है, लेकिन इनकम टैक्स में सुप्रीम कोर्ट का ये जजमेंट चल रहा है अभी भी। और सुप्रीम कोर्ट जजमेंट क्या कहता है, अगर आपके पास में सरप्लस फंड है और वो सरप्लस फंड आपने मीनवाइल इन्वेस्ट कर लिए, तो वो जो इनकम आएगी वो तो इनकम बाय वे ऑफ अदर सोर्स है। ये अजीब सी इंटरप्रिटेशन है, ठीक है। यहां पर क्या बात हुई, आईसीडीएस में देखिए, आईसीडीएस भी कह रहा है सर, पहले तो मैं एएस पढ़ता हूं, एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट इनकर्ड ऑन द बोरोइंग ड्यूरिंग द पीरियड लेस एनी इनकम फ्रॉम टेम्पररी इन्वेस्टमेंट ऑन दोज बोरोइंग, स्पेसिफिक बोरोइंग, एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट इनकर्ड ड्यूरिंग द पीरियड ऑन द फंड्स बोरोड। यानी सर इसने लेस करने की बात नहीं करी, और लेस करने की बात यदि ये नहीं कर रहा तो अभी क्या होगा सर, 1 करोड़ रुपए पर आपने इस दौरान जो भी ब्याज दिया वो तो कैपिटलाइज हो जाएगा, पर ये 3 लाख का ब्याज जो कमाया, मैंने मेरे पिछले एग्जाम्पल में ब्याज नहीं जोड़ा, मान लीजिए मैं ब्याज जोड़ देता हूं सर 10 लाख, ठीक है, और ब्याज आया हमारे को 40 लाख पे 3 लाख, तो हमारे पास में क्या हुआ, 1 करोड़ 10 लाख माइनस 3 लाख, बुक्स में तो हम कितना कैपिटलाइज करेंगे, 1 करोड़ 7, लेकिन अब इनकम टैक्स में क्या करना पड़ेगा, 1 करोड़ 10 लाख कैपिटलाइज करो और वो 3 लाख पर टैक्स दो, सर फिर प्रीपोनमेंट ऑफ इनकम हो गया, ठीक है, फिर प्रीपोनमेंट ऑफ इनकम हो गया, क्योंकि आपका वो 3 लाख रुपए सर सरकार खींच करके आज ही टैक्सेशन में लेकर के आ गई। ये आईसीडीएस का इंपैक्ट आने वाला है, आई रीड इट, इंपैक्ट, एएस 16 रिक्वायर इनकम फ्रॉम टेम्पररी डिप्लॉयमेंट ऑफ अनलिस्टेड फंड टू बी सॉरी अनयूटिलाइज फंड टू बी रिड्यूस फ्रॉम बोरोइंग कॉस्ट, हाउएवर ICDS does not provide for the same, income from temporary deployment of unutilized fund from a specific loan shall be taxable as income from other source under ICDS. Supreme Court ruling in Tuticorin Alkali Chemicals requires that interest income earned from temporary deployment of fund has to be offered to tax immediately as IFOS, hence mujhe nahi pata kya likha IFOS, hence above deviation has no tax impact. Aisa main kyun bol raha, ठीक है, मेरे जैसे बोलने वाले आप लोगों को कम लोग मिलेंगे, ठीक है, वो इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये बनाए हुए मेरे को पीपीटी 1 साल हो गया, अब मैंने किस कॉन्टेक्स्ट में आईएफओएस लिख दिया मेरे को ध्यान नहीं है, ठीक है, किस दिन याद आएगा तो बता दूंगा। चलो आगे चलते हैं सर, कमेंसमेंट ऑफ कैपिटलाइजेशन, द डेट ऑफ फुलफिलमेंट ऑफ 3 कंडीशन, ये जरा कंपेयर करिएगा सर, द डेट ऑफ फुलफिलमेंट ऑफ 3 कंडीशन आर पर्टेनिंग टू द कैपिटलाइजेशन इन ईयर्स, नंबर 1 इनकरेंस ऑफ कैपेक्स, नंबर 2 इनकरेंस ऑफ बोरोइंग कॉस्ट, एंड नंबर 3 प्री प्रिपरेटरी एक्टिविटीज आर इन प्रोग्रेस। यदि ये 3 चीजें चल रही हैं, तो आप बोरोइंग कॉस्ट को कैपिटलाइज कर दोगे। इनकम टैक्स क्या कहता है सुनिएगा, स्पेसिफिक बोरोइंग वर्सेस जनरल बोरोइंग, एडहॉक बोरोइंग कर ली, कुछ एसेट में भी लग जाएगी, कुछ अदरवाइज काम आएगी, या डेडिकेटेड बोरोइंग है इसी पर्पज के लिए यूज करेंगे। स्पेसिफिक बोरोइंग है तो डेट ऑन विच फंड वॉज बोरोड वहीं से कैपिटलाइजेशन कर दीजिए। यह फर्क क्या आएगा सर, इसमें बोल रहा था यह 16 में डेट ऑफ फुलफिलमेंट ऑफ 3 कंडीशन, जिस दिन ये 3 कंडीशन फुलफिलमेंट हो वहां से इंटरेस्ट कैपिटलाइज होगा, यानी उससे पहले का ब्याज कैपिटलाइज नहीं होगा, नहीं होगा तो आप पीएनएल में ले जाओगे, ठीक है। जबकि यहां पर क्या बोल रहा है आईसीडीएस में, स्पेसिफिक बोरोइंग के केस में जिस दिन आपने बोरोइंग कर ली, पैसा कभी भी यूज करो, आपका कैपिटलाइजेशन हो गया, इससे एसएससी को फायदा होगा नुकसान होगा, नुकसान कितने लोग बोले, फायदा कितने लोग बोलते हैं, नुकसान होगा सर, क्या नुकसान होगा, अगर मान लीजिए मैंने बोरोइंग करी अप्रैल में और प्रोजेक्ट पर मैंने कॉल ली जून में, ठीक है, अब मैंने बोरोइंग तो कर ली, मेरे को पता भी था मैं प्लांट बनाऊंगा इसका, ठीक है, डेडिकेटेड बोरोइंग थी प्लांट के लिए, ठीक है, लेकिन मैंने डिसीजन लिया, ऑर्डर दिया 1 जून को, सर इनकम टैक्स में मेरा 1 अप्रैल से बोरोइंग कॉस्ट मेरे को कैपिटलाइज करना पड़ेगा 1 अप्रैल से, जबकि मैं खेल अदरवाइज क्या खेल सकता था, 1 अप्रैल से 31 मई तक का ब्याज तो उठा करके पीएनएल में डाल दे, एस 16 देगा सर मेरे को, एस 16 दे देगा, लेकिन इनकम टैक्स वाले मना कर गए, वो क्या कह रहे हैं डेट ऑफ बोरोइंग से ही आप तो कैपिटलाइज कर दो, गेटिंग मी सर, डिफरेंस आ गया आपको समझ में, एग्जांपल बड़ा क्लियर है सर कि जिस दिन आपने बोरो कर लिया उस दिन से ही आपका कैपिटलाइजेशन शुरू हो जाएगा, और कब तक कैपिटलाइज करोगे, पुट टू यूज, ठीक है, ये डिफरेंस है सर एएस के अंदर और आईसीडीएस के अंदर, होप इट इज क्लियर सर, ठीक है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। मैं इसके बाद में चलता हूं सर इस पर, ये मैंने लिखा सर जनरल बोरोइंग, जनरल बोरोइंग का क्या मामला करना है, जनरल बोरोइंग के लिए ये बोलता है सर आप एक काम करो, सिंपल सा फॉर्मूला आपको दे देते हैं, ए मल्टीप्लाइड बाय बी बाय सी, इनकम टैक्स में ये फॉर्मूला बहुत जगह है, ए मल्टीप्लाइड बाय बी बाय सी, ठीक है, और वैल्यूज देखते हैं ए बी सी की, द बोरोइंग कॉस्ट एलिजिबल फॉर कैपिटलाइजेशन टू इंक्लूड टू द एक्सटेंट फंड्स आर बोरोड स्पेसिफिकली फॉर द पर्पज ऑफ एक्विजिशन कंस्ट्रक्शन और प्रोडक्शन ऑफ अ क्वालिफाइंग एसेट, द अमाउंट ऑफ बोरोइंग कॉस्ट टू बी कैपिटलाइज ऑन द एसेट शैल बी द एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट इनकर्ड, ठीक है सर,
specified dedicated borrowing hai, to actual cost from the date the borrowing was done to the date the asset has been put to use, you have to capitalize. To the extent funds are borrowed generally and utilized for the purpose of acquisition, the construction or production of a qualifying asset, the amount of borrowing cost to be capitalized shall be computed in accordance with following formula, A multiplied by B by C. अब जरा देखिए सर, इन्होंने क्या बोला, जनरल ए बी सी की वैल्यूज, अरे मैंने उड़ा दिया इसके अंदर, आई एम सॉरी, मैं आपको बोल देता हूं सर, ए बी सी की वैल्यूज क्या है. ए इज बेसिकली कि आपने कितना फंड्स को, जो आपका इंटरेस्ट कितना लगा जनरल बोरिंग पर, वो मान लीजिए जनरल बोरिंग पर आपको इंटरेस्ट लगा सर 7 करोड़, ठीक है, और आपकी एसेट जिनको आपने कैपिटलाइज किया वो कितने की थी, मान लीजिए 4 करोड़ की, ठीक है, मैं इसको ब्याज मान रहा हूं, आई एम राइटिंग ए इज इंटरेस्ट. आपने जो एसेट कैपिटलाइज करी जनरल बोरिंग में से वो 40 करोड़ की करी, और बोरिंग का फंड था सर 100 करोड़ का. सिंपल हो गया ना मामला, गेटिंग मी व्हाट आई एम सेइंग. 7 करोड़ का जनरल बोरिंग का फंड लिया, ठीक है ना, फंड तो ज्यादा का था 100 करोड़ का, इसमें ब्याज दे दिया आपने साल का 7 करोड़, इसमें से 40 करोड़ आपने कैपिटलाइजेशन वाला मामला पकड़ लिया, तो 40/100 मल्टीप्लाइड बाय 7 करोड़, इतने का कर दो आप कैपिटलाइज, ठीक है, यही एक सिंपल तरीका हो सकता है, दिस इज ए मल्टीप्लाइड बाय बी बाय सी, ठीक है. चलिए आगे चलता हूं, ठीक है, अब ये इस पर आइए, प्रोविजंस कंटिजेंट लाइबिलिटीज एंड कंटिजेंट एसेट, फॉर्चुनेटली लास्ट, रिकॉग्निशन ऑफ प्रोविजन, कैसे रिकॉग्नाइज करना है प्रोविजन को. एस 29 कहता है सर, 29 कहता है प्रोविजन शेल बी रिकॉग्नाइज इफ इट इज प्रोबेबल दैट द आउटफ्लो ऑफ इकोनॉमिक रिसोर्सेज विल बी रिक्वायर्ड, ठीक है, एंड प्रोविजन इज नॉट डिस्काउंटेड टू द एनपीवी, ठीक है. अभी आईसीडीएस बात, प्रोविजन इज नॉट डिस्काउंटेड टू एनपीवी पर तो बोलता ही है, पर ये कह रहा है सर प्रोविजन शेल बी रिकॉग्नाइज इफ इट इज रीजनेबली सर्टेन. यहां क्या वर्ड है सर, प्रोबेबल, और वहां क्या वर्ड है, इससे एसएससी को इनकम टैक्स में फायदा होगा नुकसान हो जाएगा, फायदा होगा कितने लोग बोलते हैं, नुकसान होना चाहिए कितने लोग, नुकसान होगा ना सर, यहां तो प्रोबेबल और वहां है सर्टेन, ठीक है, तो प्रोविजन बनाने में दिक्कत आएगी ना सर. कैसे, हम पर किसी ने कंज्यूमर कोर्ट में केस कर दिया, हमें लग रहा है हार जाएंगे, ठीक है, और हम बुक्स में उसकी जितनी पेनल्टी लग सकती है उसके लिए बुक्स में प्रोवाइड फॉर कर देते हैं, ठीक है, बोलिए ये पर्टिकुलर मामला रीजनेबली सर्टेन है या प्रोबेबल है, ये तो प्रोबेबल है सर, और फिर मैं इसी को इंप्रूव कर देता हूं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में हार गए, ठीक है, स्टेट फोरम के अंदर अभी लगी हुई है अपील, अभी सर रीजनेबली सर्टेन है, ठीक है, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जब हारे तो उन्होंने पेनल्टी लगा दी, पेनल्टी लगा दी तो सर्टेन हो गया ना, रीजनेबली सर्टेन हो गया कि हाँ सर ये तो जाएगा मामला, ठीक है, दैट इज द डिफरेंस, ठीक है, द डिफरेंस इज बिटवीन प्रोबेबल एंड रीजनेबल सर्टेन. यानी सर अगेन किसी प्रकार से आप प्रोविजन को बना करके इनकम ना कम कर दें, तभी वो प्रोविजन आपको बनाने देगा जब रीजनेबली सर्टेन है. क्लियर रहेगी सर ये बात, तो यही जो मेन डिफरेंस है. नाउ आई एम रीडिंग इंपैक्ट, द क्राइटेरिया फॉर रिकॉग्निशन ऑफ प्रोविजन ऑन द बेसिस ऑफ टेस्ट ऑफ प्रोबेबल दैट इज मोर लाइकली देन नॉट क्राइटेरिया रिप्लेस विद द रिक्वायरमेंट ऑफ रीजनेबली सर्टेन इन आईसीडीएस. इन द एब्सेंस ऑफ डेफिनेशन एंड स्कोप ऑफ रीजनेबली सर्टेन क्राइटेरिया एन एम्बिग्युटी वुड अराइज ऑन द असेसमेंट ऑफ रीजनेबल सर्टेन क्राइटेरिया दैट इज ऑफ कोर्स डिस्प्यूट विच वुड अराइज इन द एक्ट. There is no specific provision for recognition of provision. However, provisions are allowed based on accrued liabilities as per the ordinary principle of commercial accounting. ठीक है, impact provision of warranty is allowed as an expenditure holding the test of probable warranty obligation in the following circumstances. अब सर ये सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट है जो मैंने आपको नीचे लिख करके दिए हैं उनमें से शुरुआती, तो सर सुप्रीम कोर्ट ने खुद ने बोला है provision for warranty allowed हो जाएगा, लेकिन सर इस पिछली चार्ट की वजह से क्या हो जाएगा, आपको प्रूव करना पड़ेगा कि वारंटीज आर रीजनेबली सर्टेन, दिक्कत आएगी. आप प्रूव करो कि आपकी प्रोडक्शन रिपोर्ट की क्वालिटी कंट्रोल रिपोर्ट जो आई थी वो ये कह रही थी कि इस बार 4% प्रोडक्शन डिफेक्टिव है, ठीक है, और वो रिपोर्ट लगा करके आपने प्रोविजन बनाया है तो मैं मानता हूं कि हां सब रीजनेबली सर्टेन है, लेकिन रिपोर्ट नहीं है, एनुअल क्लेम 3% के आते हैं वारंटीज के, सर फिर वो रीजनेबली सर्टेन नहीं माना जाएगा, प्रोबेबल मान लिया जाएगा, एंड देयर फॉर दैट काइंड ऑफ प्रोविजन में नॉट बी परमिटेड टू द एसएससी. व्हाट द पॉइंट, आगे देखिएगा सर, इसके बाद में इसको मैं छोड़ रहा हूं सर. कंटिंजेंट एसेट एंड रिएम्बर्समेंट क्लेम, एएस 29 कहता है कंटिंजेंट एसेट रिएम्बर्समेंट क्लेम आर रिकॉग्नाइज इफ इनफ्लो ऑफ इकोनॉमिक बेनिफिट रिएम्बर्समेंट इज वर्चुअली सर्टेन. आईसीडीएस कहता है कंटिंजेंट एसेट रिएम्बर्समेंट क्लेम टू बी रिकॉग्नाइज
if inflow of economic benefit oblique reimbursement is reasonably certain. वहां था सर virtually certain, यहां पर reasonably certain. अब ये चीजें परिभाषित तो होती नहीं सर. How do you understand? How can I exemplify what is virtually certain and what is reasonably certain? फिर भी कोशिश करते हैं, ठीक है? The difference between virtually certain and reasonably certain, ठीक है? Virtually certain तो क्या हो गया सर? आपने मान लीजिए किसी के कॉन्ट्रैक्ट लिखा और कॉन्ट्रैक्ट में लिखा था सर अगर हमारी ये पर्टिकुलर क्वालिटी ऑफ मटेरियल बिगड़ा इसकी इस सप्लाई की वजह से तो ये हमारे को 1 करोड़ रुपए रिइंबर्समेंट देगा, ठीक है? क्वालिटी ऑफ मटेरियल बिगड़ा, 1 करोड़ रुपए आपने उसके ऊपर क्लेम ठोक रखा है, ठीक है? कंटिंजेंट एसेट है, हो सकता आ जावे नहीं आवे. ये सर वर्चुअली सर्टेन है या रीजनेबली सर्टेन है? वर्चुअली सर्टेन है या रीजनेबली सर्टेन है? वर्चुअली सर्टेन है कितने लोग बोलते हैं, रीजनेबली सर्टेन है कितने लोग बोलते हैं? देखो साहब ऐसे ये हम भाषा में ही खेलते हैं, मैं आपको बार बार बोलता हूं. आपने ये लिखा यदि इसका क्वालिटी ऑफ मटेरियल डिफेक्टिव निकला तो हमारे को हुए नुकसान की क्षतिपूर्ति के लिए ये उत्तरदायी होगा, और आपको नुकसान हुआ, आपने 1 करोड़ का क्लेम ठोक दिया. अब ये वर्चुअली सर्टेन है रीजनेबली सर्टेन है, ठीक है? फेवर में तो आएगा, 1 करोड़ का क्यों ठोका? 1 करोड़ लिखा तो नहीं था कॉन्ट्रैक्ट में, समझ गया आप कहने का मतलब? लेकिन आपने 1 करोड़ का ठोका. अगर पहले वाली पोजीशन होती वर्चुअली सर्टेन तो जब तक 1 करोड़ लिखा नहीं रेवेन्यू रिकॉग्निशन नहीं हो सकता था. अब सर आपने 1 करोड़ का केस ठोक रखा है, वो तो सामने वाला क्या मान लेगा, उससे असेसिंग ऑफिसर कलर क्या ले सकता है? रीजनेबली सर्टेन है भैया आपके साथ बहुत बुरा हुआ, रीजनेबली सर्टेन है आपको आएगा ये पैसा, ठीक है? समझ गए सर आप कहने का मतलब? ठीक है, एक्रूअल कंटिंजेंट एसेट बींग कन्वर्टेड इन टू इनकम, ठीक है? इससे तो डिजास्टर कुछ हो ही नहीं सकता सर एसएससी के लिए, ठीक है? तो इसका मतलब केस करना बंद कर दो. वैसे ही सुप्रीम कोर्ट बहुत परेशान है, हाई कोर्ट बहुत परेशान है, ठीक है? लोग ऐसे ही केस ठोके जा रहे हैं. मैंने किसी जज साहब से ऐसी बात हुई, बोले भाटिया जी आप ऐसे मत सोचो जुडिशरी काम नहीं कर रही. मैं कहा नहीं सर, आई रिस्पेक्ट जुडिशरी, ये देश बचा हुआ है जुडिशरी की वजह से. बोले हम साल के 3 लाख केस निकालते हैं और साल के नए 3 लाख केस आ जाते हैं, तो फिर क्या करें, ठीक है? और 3 से प्लस ही आ रहे हैं क्योंकि जनसंख्या भी तो बढ़ रही है. कल आपने भी तो जब प्रोफेशनल बनोगे केसेस करने ही है, ठीक है? तो समझो सर जुडिशरी की तो पोजीशन बड़ी खराब है, जुडिशरी की तो पोजीशन बड़ी खराब है, परंतु ऐसी खराब परिस्थिति का आईसीडीएस से कोई लेना देना, ठीक है? मैंने जो बात कहनी थी सर आपके सामने रख दी. लास्ट में मैं आपको थैंक्स बोलता हूं, ठीक है ना? थैंक यू वेरी मच सर.